السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون اس مؤقر اجلاس کے صدر محترم استاذ الاساتذہ شیخ خلیل الرحمن عمری مدنی حفظہ اللہ جمعیت اہل حدیث گلبرگہ و یادگیر کے امیر محترم جناب بابا نظر محمد خان صاحب حفظہ اللہ دیگر علماء کرام ذمہ داران جماعت و جمعیت میرے بزرگوں بھائیوں اسلامی ماؤں اور بہنوں یادگیر میں منعقد اس اجلاس میں شرکت اور مخاطبت مجھ پر اللہ رب العالمین کا بہت بڑا احسان ہے اللہ کے شکر کے بعد میں آپ حضرات کا شکر گزار ہوں کہ یہ عزت دی اور ہمارے اور آپ کے درمیان محض دینی تعلق کی بنیاد پر یہ موقع عنایت فرمایا کہ ہم اور آپ دین کی باتیں سنا کر دنیا اور آخرت کی خیر کو حاصل کرنے کی کوشش کریں اللہ رب العالمین اس کی توفیق دے اور قبول فرمائے آپ نے اعلانات کے مطابق سنا کہ مجھے جس عنوان پر باتیں کہنی ہیں وہ یہ ہے کہ خالص اسلام کیا ہے خالص اسلام کیا ہے بظاہر یہ سادہ سا کامن سا عنوان ہے لیکن اگر غور کریں تو اس عنوان کو سمجھنے کی اور اس سے متعلقہ امور کو چلے گا کوئی چلنے دیجئے اس کی انتہائی شدید ضرورت ہے اور اگر اس مضمون سے متعلق میں آپ حضرات کو کچھ پہلوؤں پر توجہ دلا سکا تو آپ خود بھی محسوس کریں گے کہ ہمارے اور آپ کے قیمتی اوقات کو خالص اسلام کو سمجھنے کے لیے لگانا بہت ضروری اور بہت مفید ہوگا عنوان کی ضرورت سب سے پہلے اس لیے ہے کہ رب العالمین کا فرمان ہے وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنُ جو اسلام کے علاوہ کائنات کا کوئی بھی شخص ہو اگر اسلام کے علاوہ کوئی بھی دین اختیار کرتا ہے اللہ رب العالمین کے یہاں کبھی قبول نہیں کیا جائے گا اللہ صاف اعلان کر رہا ہے فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ اور وہ آخرت میں گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہوگا ہمارے اور آپ کی دنیا کی زندگی امتحان ہے اس امتحان کا نتیجہ آخر میں آنا ہے یہ ہمارے عقیدے کی بنیادوں میں شامل ہے اس امتحان کے بعد ہر مسلمان کے لیے اگر وہ ایمان رکھتا ہے
और दीन की बुनियादी मारिफत भी रखता है तो उसके नजदीक सबसे अहम बात यह है कि वो रब्बुल आलमीन के भयानक अजाब और पकड़ से बच जाए, जहन्नम का अजाब जिसकी आग दुनिया की आग से 69 गुना ज्यादा शदीद है, जहां आदमी अगर चला गया, अल्लाह हमें महफूज रखे, तो वहां से भाग नहीं सकेगा। वमा हुम अनहा बिगाइबीन, मौत को पुकारेगा मौत नहीं आएगी, चमड़ियां झुलस जाएगी नई चमड़ियां पहना दी जाएगी, इंतहाई भयानक नाकाबिले तसव्वुर अजाब। उससे अगर बचना है तो सिर्फ और सिर्फ उसका वाहिद रास्ता दुनिया में इस्लाम है। इस्लाम नहीं है तो आप इस भयानक अजाब से बचकर अल्लाह की नेमतों यानी जन्नत के मरकज और मकाम को हासिल नहीं कर सकते, दाखिल नहीं हो सकते। सिर्फ एक बात यह काफी है कि इस उनवान की अहमियत को हम समझें। अब यहां थोड़ी देर के लिए एक जुमला मैं आपको दिखाता हूं कि दुनिया में आज दूसरे मजाहिब के मानने वाले बहुत चीख चीख कर, चिल्ला चिल्ला कर टीवी चैनल पर और दूसरे मकामात पर कहते हैं सारे धर्म सच्चे अच्छे, सबके रास्ते अलग अलग हैं, मंजिल सबकी एक है। मैं ये कहता हूं अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरमान की रोशनी में दुनिया के लोगों को बुरा लगेगा, बुरा लगे, लेकिन उन्हें यह मानना पड़ेगा कि यह उनके भले की बात है, कि यह बहुत बड़ा धोखा है, दुनिया का सबसे बड़ा धोखा, इंसानी जिंदगी का सबसे बड़ा फरेब है, इबलीस की तलबीस है। हम जब रब्बुल आलमीन ने हमको आपको बनाया तो वही बताएगा ना कि किस लिए बनाया, क्या पर्पज है, क्या मकसद है, उसका पसंदीदा दीन कौन सा है, मरने के बाद क्या होगा। जो दीन उसने जब कायनात के सिलसिले में हमने कुरान में पढ़ा और यह हमारी अकल भी कहेगी अला लहुल खल्क वल अम्र, मखलूक कायनात उसी की है तो हुक्म भी उसी का चलेगा। घर आपका है, आपके घर में किसी और का निजाम और किसी और का ऑर्डर चलेगा नहीं, कायनात अल्लाह की है तो कानून किसी और का कैसे चल सकता है, दीन शरीयत कोई और कैसे दे सकता है। लिहाजा खल्क मखलूक उसकी है, पैदा उसने किया, इस कायनात को रचा उसने तो चलाएगा भी वही, कानून उसी का है। सूरज चांद सितारे पहाड़ पेड़ पौधे कायनात की हर मखलूक उसी के कानून पर रवा दवा है, इंसान को भी उसी के कानून का पालन करना चाहिए। लिहाजा हम उसी से पूछें कि वो क्या चाहता है। मैं अक्सर मिसाल देता हूं, उलमा भी देते हैं कि बयान करते हैं अगर किसी कंपनी की कोई मशीन आपके पास आएगी तो अगर बर्तानिया की एक खास कंपनी की शाखा की मशीन आपने खरीदी तो उसे ऑपरेट करने और इस्तेमाल करने का तरीका आप अमेरिका रशिया चाइना इंडिया की कंपनियों से रुजू नहीं करेंगे कि बताइए कैसे यूज की जाए, जिस कंपनी ने बनाया है उसी कंपनी से आप रुजू होंगे। सिंपल बात, सिंपल लॉजिक। अब अल्लाह ने कायनात बनाई, अल्लाह ने आपको हमको बनाया, इस पूरी दुनिया को बनाया, तो दूसरा कोई बताएगा कि हमें जीना कैसे है, कौन से धर्म पे चलना है, कौन सा रास्ता सही है कौन सा गलत है। जाहिर सी बात है कि ये वही बताएगा। और जब हमने उससे पूछा एहदिनस सिरातल मुस्तकीम तो उसने जवाब दिया जालिकल किताबु ला रैब फी हुदल लिल मुत्तकीन, उसने बताया कि इन दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नजदीक दीन बस अल इस्लाम ही है, दीन अल इस्लाम ही है, सारे धर्म सच्चे नहीं है। हो सकता है कुछ अच्छे दिखाई देते हैं, कुछ अच्छा होना हर मजहब की खूबी है। दुनिया का कोई भी बड़े से बड़ा बातिल मजहब हो, अच्छी तरह दिमाग में बिठाइए, अभी बातें कर रहे थे हमारे यहां खत्म नबूवत और दूसरी गुमराहियां, बहुत सारी फितने फैले हुए हैं, जितने फितने फैलते हैं जितने बातिल मजाहिब हैं उनके अंदर 100% बुराइयां नहीं होती, कुछ खूबियां होती हैं, कुछ चमक दमक की पुरकशिश चीजें होती हैं। आज के नौजवान को धोखा देने के लिए ग्लैमर दिखाया जाता है, हवाले, जैसा कि अभी शेख फरमा रहे थे हवाले, अरे इतना हवाला, हदीस को नंबर के साथ बयान कर रहा है, टीवी चैनल पर आता है, उसके इतने फॉलोअर्स हैं, ये चीजें हक की दलीलें नहीं है, ये धोखे की चीजें हैं। और इबलीस तलबीस के लिए, धोखा देने के लिए ऐसे बहुत से हथकंडे इस्तेमाल करता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान और हदीस में हमको कुरान अपनी शरीयत में इससे मुतनब्बे और आगाह किया है कि धोखा देने वाले शिकारी आपके जमीन, आपको शिकार करने के लिए जमीन पर जो जाल बिछाएंगे वो दिखाई नहीं देगा, चमक वाला दाना दिखाई देगा, आप उसे चुगने उतरेंगे, जाल में फंस जाएंगे। तो दुनिया में बहुत सारे मजाहिब हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जवाब दिया कि इन दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नजदीक तो दीन पसंदीदा काबिले कबूल अल इस्लाम ही है। वरजीतो लकुमुल इस्लाम दीना,
और मैंने तुम्हारे लिए अल इस्लाम को दीन के तौर पर पसंद कर लिया। अब अल्लाह ने जो पसंद किया, और अल्लाह का साफ साफ ऐलान है कि इस दीन के अलावा रब्बुल आलमीन किसी और मजहब को कबूल ही नहीं करेगा। उसके ऐलानात और उसके वादों को कुरान में अगर खंगाले तो मालूम होगा कि इसी इस्लाम की वजह से दुनिया में भी हमको इज्जत मिलेगी। मुसलमान जलील है तो इसलिए जलील है कि उसके पास खालिस इस्लाम नहीं है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन का वादा है वहद अल्लाह आमनू मिनकुम वअमिलुस सालिहात लयस्तखलफन्नहुम फिल अर्ध वलयुमक्किनन्नहुम दीनहुम अल्लज़ी इर्तज़ा लहुम। ये उसका वादा गलत नहीं हो सकता, प्रैक्टिकल में वाकई भी हुआ है कि ईमान और अमल सालेह जो इस्लाम की बुनियादें हैं उसको इख्तियार कोई करेगा, कोई समाज तबका या फर्द, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे जमीन में खिलाफत हुकूमत गलबा देगा। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु का जुमला आबे जर से लिखने के लायक है, जिन्होंने फरमाया था नहनु कौमुन अअज़ना अल्लाह बिल इस्लाम व महम तगैना अल इज्जत बगैरी अज़ल्लना अल्लाह। हम वो कौम है कि अल्लाह ने जिन्हें इस्लाम की वजह से इज्जत बख्शी है, और जब भी इस्लाम को छोड़कर किसी और चीज के वजह के जरिए हम इज्जत चाहेंगे, सियासी ताकत, माशी कुवत, तालीमी सनदें, फला फला इख्तदार और फला फला दूसरी दुनिया की चीजें, हुकूमतों से ताल्लुक और फला से ताल्लुक, ये दुनिया के वसाइल हो सकते हैं, लेकिन इस्लाम और इस्लामी तालीम और बुनियादों को छोड़कर अगर इन बुनियादों पर आप तकिया करेंगे, इनकी बुनियाद पर इज्जत चाहेंगे, अज़ल्लना अल्लाह, अल्लाह हमें जलील कर देगा। और ये आज हम देख रहे हैं कहां से अल्लाह का पसंदीदा दीन अल इस्लाम है। खालिस इस्लाम ही जन्नत में जाने और जहन्नम से बचाने का सर्टिफिकेट है और कोई दूसरा रास्ता नहीं। झूठी नबूवतें जहन्नम की तरफ ले जाएंगी, दुआतुन अला अबवाब जहन्नम, जहन्नम के रास्तों की तरफ बुलाने वाले दुआत जो आज हर तरफ बिखरे हुए हैं, चैनल के जरिए, टीवी के जरिए, आपके मोबाइल के जरिए आपके घरों में घुस रहे हैं, उनसे होशियार रहने की जरूरत है। इसलिए इस सवाल का जवाब तलाश कीजिए कि खालिस इस्लाम क्या है। हर दावेदार ये नहीं कह सकता। इस उन्वान का दूसरा पहलू जरूरत का यही है कि आज हम देखते हैं कि इस्लाम के नाम पर भी, ये तो गैर मुस्लिम दुनिया के मुकाबले में अल्लाह का पसंदीदा दीन इस्लाम है एक पहलू। अब इस्लाम के अंदर हम देखते हैं पूरे आलम इस्लाम में हमारे गिर्द पेश में मुख्तलिफ किस्म की तहरीकें, तंजीमें, मसालिक। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया था कि मेरी उम्मत के 73 फिरके होंगे, 77 उम्मती इला 73 फिरका, मेरी उम्मत 73 फिरकों में बटेगी, कुल्लुहा फिन्नार, सबके सब जहन्नम में जाएगी, इल्ला मिल्लतन वाहिदा, सिवाय एक मिल्लत की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान बता रहा है कि जो एक जाएगी वो खालिस इस्लाम वाली होगी, बाकी कुल्लुहा फिन्नार, जाहिर सी बात है कि जहन्नम में जाने की वजह यह होगी कि वो अगरचे उम्मते मुहम्मदिया के में होने के दावेदार हैं, होंगे, हैं, लेकिन उनका इस्लाम खालिस इस्लाम नहीं है जो अल्लाह के यहां मकबूल है। उनका इस्लाम उन्हें जहन्नम से नहीं बचा पाएगा। देखिए, ये एक हदीस सिर्फ, और इस माना की और रिवायतें फितनों से मुताब पर दलालत करने वाली अहादीस सहीहा साबिता, ये हमको इस उन्वान की अहमियत की तरफ तवज्जो दिला रही है कि अगर आपने हमने ये सोचा कि मैं जिस घर में पैदा हुआ हूं, जिस माहौल में मैं पनप रहा हूं, इसके इर्द गिर्द इस्लाम के नाम से जो रिवायात, रस्म व रिवाज, तौर तरीके, खुद साख्ता बिदात, खुराफात, त्यौहार और मुख्तलिफ चीजें, झूठी नबूवतें, रायज हैं, हम इसी को कबूल कर लें, बच नहीं सकते आप। कुरान और सुन्नत को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने महफूज बनाया। क्यों? इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून। हम सुनते रहते हैं कि अज़्ज़िक्र को, कुरान को और कुरान की तफसीर हदीस को अल्लाह ने कयामत तक के लिए महफूज किया। ये कोई ऐसा खेल नहीं है, मामूली बात नहीं है, पूरी तारीख है कि किस तरह कुरान और हदीस महफूज हुए। दुनिया की किसी कौम के पास कुरान और हदीस के तहफ्फुज की इस्लामी तारीख और इस्लाम का जो नमूना है, कहीं इसकी मिसाल आपको नहीं मिलेगी। जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की एक एक हदीस आपकी पैदाइश से लेकर वफात तक पूरी तारीख की रोशनी में जिस तरीके से आपकी हयात तैयबा चमक रही है, कोई दूसरी शख्सियत है, यहां तक के अंबिया कराम हते ईसा हते मूसा अलैहिस्सलाम, दूसरे बड़ी बड़ी शख्सियत जो कितनी भी मशहूर हो गई हो, किसी एक शख्सियत को आप ऐसा नहीं पाएंगे जिस तरह जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की जिंदगी का एक लम्हा तारीख की रोशनी में। ये ऐसे ही कोई मजाक है? गोल्ड जहर जर्मनी का बहुत बड़ा मुस्तशरीक है जो इस्लाम दुश्मन है,
وہ اعتراف کرتا ہے کہ مسلمانوں نے اپنے پیغمبر کی احادیث کو، ان کے اقوال، افعال، تقریرات کو محفوظ کرنے کے لیے اسماء الرجال اور فن حدیث کے مطابق 500,000 راویان حدیث کے حالات کو جس طرح محفوظ کیا اور مختلف اصولوں جو قرآن و سنت سے ماخوذ ہے اس کی بنیاد پر صحیح، ضعیف، قابل قبول اور قابل رد روایات میں تفریق کرنے کے جو اصول و ضوابط مرتب کیے، دنیا میں مسلمانوں کے علاوہ کسی اور قوم کے پاس یہ چیز موجود نہیں ہے۔ انسائیکلوپیڈیا برٹانیکا کے پادری، عیسائی علماء کہتے ہیں کہ اگر کوئی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو کھنگالنا چاہے تو وہ ناکامیاب ہوگا، اسے زیادہ سے زیادہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی 50 دنوں کی زندگی کے بارے میں تحقیقات ملے گی۔ 50 دن زندگی کے تمام معاملات میں ان کی رہنمائی اور روشنی نہیں ملے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور آپ کی شخصیت کو قرآن کے ساتھ رب العالمین نے پوری پوری تعلیمات کو محفوظ کیا، کس لیے؟ تاکہ خالص اسلام قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے حجت رہے۔ اب کوئی نبی آنے والا نہیں، کوئی نبوت پیدا ہونے والی نہیں، جو آئے گا وہ دجال ہے، کذاب ہے۔ یہاں ابھی بات چل رہی تھی ختم نبوت کی، شاید بعد میں مجھے یاد نہ رہے۔ یہ کہتے ہیں کہ یہاں کچھ لوگ ختم نبوت کے سلسلے میں، شیخ خلیل الرحمان صاحب نے عرض کیا کہ یہاں کچھ گمراہی کا شکار ہے۔ ہمارے یہاں برطانوی حکومت کی مبعوث کردہ ایک نبوت پیدا ہوئی تھی ہندوستان میں، شاید وہی اسی کے اثرات ہیں۔ اللہ نے نہیں، برطانوی گورنمنٹ نے، جس کا فتویٰ ہے اس کی کتابوں میں موجود ہے، مرزا غلام احمد قادیانی، کہ انگریزی حکومت کے سمو تعت کی جائے، اس کو اسلامی حکومت دارالاسلام قرار دیا۔ اب وہ اپنی جھوٹی نبوت کو ثابت کرنے کے لیے کیسے ہیچ پیچ کرتے ہیں، ان کی دلیلیں دیکھیے۔ عام آدمی، کچھ جاہل لوگ ہوتے ہیں، دھوکہ کھا جاتے ہیں۔ خالص اسلام آپ نے نہیں جانا، دھوکہ کھائیں گے۔ کیا آپ کہتے ہیں اللہ کے رسول خاتم النبی نے اتنی ساری دلیلیں، 1, 2, 5, 7 نہیں، سینکڑوں، بلکہ میں کہوں 1,000 سے زیادہ دلیلیں ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی، کسی قسم کا نبی نہیں آئے گا۔ بروزی نہ ذلی، جیسا کہ انہوں نے نئی اصطلاح گڑھی، کوئی نبی نہیں آئے گا۔ ہمارے اسلاف میں بعض حضرات کا کہنا ہے کہ اگر کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا اور ہم میں سے کسی نے جا کے یہ سوال کیا کہ آپ اپنی نبوت کی دلیل دیجئے، تو اس نے کفر کیا، کافر ہو گیا، اسلام سے باہر ہو گیا۔ اگر سمجھنے کے لیے کا، رد کرنے کے لیے کیا، تو الگ بات ہے۔ وہ کہتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو آئیں گے، آپ خود مانتے ہو، تو پھر کیسے خاتم النبیین؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو ایک بتائیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ چکے یا بعد میں آئیں گے؟ آپ سے سوال کر رہا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بحیثیت نبی، شارع، صاحب شریعت اس دنیا میں آ چکے یا آنے والے ہیں؟ آ بھی چکے ہیں، اور ان کے پیریڈ کو اللہ رب العالمین نے روک لیا۔ بعض علماء کے مطابق حکمت کی بات ہے، اس میں گفتگو کی گنجائش ہے، کہ دجال جیسا شخص جب پیدا ہوگا تو اس کے مقابلے کے لیے نبوت کے مقام کا آدمی ہی چاہیے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو ریزرو رکھا ہے اس کو ختم کرنے کے لیے۔ اب وہ آئیں گے تو حضرت عیسیٰ کی شخصیت آئے گی، نبوت نہیں آئے گی۔ اب ہمارے یہاں یہ دلیل پیش کرتے ہیں کہ اللہ کسی کو نعمت دے کے چھینتا نہیں ہے، بالکل صحیح بات ہے، قادیانی کہتے ہیں۔ ان کی نبوت نہیں چھینی، ان کی نبوت ان کے پیریڈ میں تھی۔ آج حضرت موسیٰ علیہ السلام آئیں گے، اللہ کے رسول کا فرمان ہے کہ موسیٰ اور عیسیٰ بھی زندہ ہو جائیں، میری اتباع کریں گے۔ لو کانا موسیٰ حیا ما وسعہ الا اتباعی، حضرت موسیٰ آ جائیں، اتباع کریں رسول کی، تو کیا ان کی نبوت کی نعمت چھین گئی؟ نہیں۔ حضرت عیسیٰ آئیں گے، نبوت محمدی کے پیریڈ میں آئیں گے، ان کی نبوت کا جو ڈیٹ ایکسپائر ہو گئی، وہ منسوخ ہو گئی، ان کی نبوت اپنی جگہ، نبوت کا مقام بھی ان کو حاصل ہے، لیکن جب امت محمدیہ کے پیریڈ میں آئیں گے تو بحیثیت محمدی امت کے رہیں گے۔ ان کی نبوت انجیل کی نبوت یا انجیل کی تعلیم پر وہ عمل نہیں کریں گے، قرآن اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم پر عمل کریں گے۔ اور وہ بھی، ان لوگوں نے بھی گستاخی کی جو یہ کہتے ہیں کہ وہ حنفی مسلک پر چلیں گے، لا حول ولا قوت الا باللہ انا للہ وانا الیہ راجعون، مجتہد سے بھی کم گھڑا، ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے۔ غلو کیا ان لوگوں نے شخصیت پرستی میں، ایک نبی کی شان گھٹا رہے ہیں کہ امت کے ایک امام کا تابع ان کو بتا رہے ہیں، مقلد جاہل ہوتا ہے، یہ ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تقلید کر کے جہالت والا راستہ اختیار کریں گے؟ قرآن و حدیث کے سمجھنے کی شعور اور صلاحیت ان میں نہیں رہے گی؟ بات پھسل گئی تھوڑی، واپس آؤں۔ میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن و حدیث کو محفوظ رکھا، کس لیے؟ خالص اسلام کو محفوظ رکھنے کے لیے۔ یہ مصدر ہے،
अब हम देख रहे हैं कि बहुत सारे मुसलमानों में ऐसे फिरके जो पहले फिरके वजूद में आए, 72 फिरके 73 फिरके जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो तो गुमराह फिरके तो थे ही। आज हम देखते हैं कि मैदान में, नेट पर, दावती कामों में, दावा सेंटरों में और दूसरे मकामात पर आलम इस्लाम में मुख्तलिफ किस्म की तंजीमें, मुख्तलिफ किस्म की जमातें नए नए अफकार, इस्लाम का नया नया वर्जन लेकर आ रही हैं। और हमारा नौजवान कुछ ग्लैमर देखकर, कुछ दावे देखकर, बाज चीजों से मुतासिर होकर, बाज चीजों से मगलूब होकर यूरोप और अमेरिका की तरक्कियात और चमक दमक देखकर घबराया हुआ है। तो अब एक कोट पैंट के साथ इंग्लिश में बात करने वाला एक आदमी टीवी चैनल पे आता है, गैर मुस्तनद आलिम, वो दावत का काम करने का दावा करता है, हमारा नौजवान मुतासिर हो जाता है। कुछ ऐसी ही चीजें नंबरात बताकर या कुछ खास चीजें देखकर हमारा नौजवान मुतासिर हो जाता है। अब आप देख रहे हैं कि आज मैदान दावत में या दुनिया में, आलम इस्लाम में मुख्तलिफ तंजीमें, अफकार, नजरियात के साथ, मनाहिज अलग अलग लेकर लोग दीन इस्लाम का काम कर रहे हैं, दावत का काम कर रहे हैं। और हर एक ये दावा करता है कि हम सही दावत वाले हैं। उनके अफकार, ख्यालात बिदती और गुमराह फिरकों के उसूलों से मुतासिर हैं। बाज ऐसे लोग मिलेंगे जिनके यहां गैर इस्लामी नजरियात, यूनानी अफकार, यूरोप और अमेरिका के अफकार से बाज मुनकरीन हदीस, अकलियत पसंद आपको ऐसे मिलेंगे जो यूरोप और अमेरिका के अफकारों, ख्यालात और साइंसी तहकीकात से मुतासिर हैं, और उन ख्यालात को उन्होंने इस्लाम के अंदर दाखिल कर दिया अपनी सूझबूझ के तहत, इस्लाम को बिगाड़ दिया, उसके साफ शफाफ चेहरे को जो है खराब कर दिया। और यह दावा करते हैं कि आज के दौर में हमारी दावत जो है इस्लाम का नुमाइंदा है। नतीजा यह निकला कि अवाम तो अवाम, बहुत सारे खवास कहलाने वाले, अरबाब हल्लो अक्द कहलाने वाले ऐसी तहरीकात से मुतासिर होकर मुख्तलिफ फिरकों और ग्रोहों में बढ़ गए, तंजीमों में बढ़ गए। और जो जिस तंजीम से मुताल्लिक होता है वो अपनी तंजीम को, अपनी फिक्र को हक समझता है, उसी की बुनियाद पर अपनी तंजीम के ब्रदर और सिस्टर्स को, उनसे मुताल्लिका अफराद को दोस्त समझता है, उनका तआवुन करता है, और जो उसके मुखालिफ है उनसे दुश्मनी करता है, इसी की बुनियाद पर वो दावत देता है। यानी मुवालात, वला और बरा, जो तौहीद की बुनियाद पर एक मुसलमान को सिखाया गया था, वो इन तहजुब, इन गुरोहबंदियों के साथ वो इख्तियार करता है। हर कोई दावा करता है मैं हक पर हूं, दूसरा गलत है। और जब इत्तेहाद की बात करते हैं तो कहते हैं कि तौहीद की, अकीदे की, शिर्क और तौहीद की बात ही मत कीजिए। आलम इस्लाम में हमें हुकूमत कायम करनी है तो कुव्वत की जरूरत है, कुव्वत की जरूरत है तो इत्तेहाद की जरूरत है, इत्तेहाद करना है तो ये इख्तिलाफी मसाइल क्यों? क्या तौहीद और शिर्क वाला मसला इख्तिलाफी मसला है? या तौहीद को छोड़कर अगर आपके अकीदे में, अमल में, मनहज में शिर्क हो, बिदात हो, खुराफात हो, तो क्या ऐसा दीन अल्लाह को मतलूब है? ऐसे दीन जो खालिस ही नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला उसको कबूल, अल्लाह कह रहा है कि जिस दीन में मिलावट हो अल्लाह कबूल ही नहीं करेगा। और आप कह रहे हो कि शिर्क करो के मत करो, फातिहा पढ़ो के मत करो, मिलाद पढ़ो के मत पढ़ो, अल्लाह के नबी को भी मानो और फला शख्सियत को भी मानो, पीर साहब को भी मानो, उनको भी सजदा करो, सब चलेगा, सिर्फ अपने आप को मुसलमान कहो, नहीं चलेगा। ये पूरी सूरत हाल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सलम की एक हदीस की रोशनी में समझे। सही मुस्लिम में कई सहाबा कराम से इमाम मुस्लिम ने नकल किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इन्नल इस्लामा बदा गरीबन व सयऊदु कमा बदा गरीबा, कि इस्लाम गरीब, गुरबत की हालत में, गुरबत का एक तर्जुमा मुसाफरत करते हैं, एक अजनबीयत करते हैं, गरीब, एक आदमी किसी बाहर से आया, आप में यहां शहर में कोई नहीं पहचानता, अजनबी है, तो उसको गरीब कहते हैं। तो इस्लाम गुरबत की हालत में पैदा हुआ, वसयाऊद हो कमा बदा गरीबा, और अनकरीब जैसे गुरबत की हालत में, अजनबियत की हालत में पैदा हुआ, ऐसे ही अजनबी बनकर फिर लौट आएगा, इसकी हालत बन जाएगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के आखिर में फरमाया, फतूबा लिल गुरबा, लिहाजा गुरबा के लिए खुशखबरी है, मुबारकबादी है, अच्छाई है। जिनको अजनबी समझा जाएगा रसूलुल्लाह सल्लम उनको मुबारकबाद दे रहे हैं। ये सही मुस्लिम की रिवायत है, और भी कई रिवायतें, एक शेख आजुर्री अबू बकर मोहम्मद बिन हुसैन आजुर्री 3री सदी के आलिम हैं, उन्होंने एक किताबचा ही लिखा, रिसाला लिखा सिफतुल गुरबा के नाम से, उसमें इसके मुतअद्दद तुरुक नकल किए, जिसमें सही के साथ हसन भी हैं, ज़ईफ़ भी हैं, हाँ, और उन ज़ईफ़ में और भी जुमले हैं, जैसे एक हज़रत अब्दुल्ला इब्न मुबारक रहमतुल्लाह ने एक रिवायत अपनी किताबुज़ज़ोहद में नकल की, और वह इमाम आजुर्री ने भी नकल की,
उसमें इजाफा है कि आपसे पूछा गया कि ये गुरबा कौन है, अल्लाह के रसूल ये गुरबा कौन है, तो कहा कि उनासुन सालिहून कलीलून, के कुछ थोड़े नेक लोग, फी उनासिन सुइन कसीरून कसीरीन, बहुत ज्यादा तादाद के बुरे लोगों के बीच में, गलत लोगों के बीच में, जो उनकी बातों को मानेगा, मैं यासीहिम अक्सरो मिमयुतीहुम, जो उनकी बातों को मानेगा फर्माबरदारी करेगा वो ज्यादा तादाद में होगा, जो उनकी बातों की नाफरमानी करेगा वो ज्यादा होगा उनके मुकाबले में जिनकी जो उनकी बात मानेगा। अहले हदीस को देख लीजिए, हमको शिकवा होता है हर जगह कम है, अल्लाह के रसूल ने बताया कि मानने वाले इनकी बातों के कम होंगे, ना मानने वाले ज्यादा होंगे, ये भी मकबूल रिवायत का टुकड़ा है। इमाम आजुरी ने इन रिवायतों को नकल करने के बाद इसकी शरह की, आखिर में कहते हैं कि अगर ये सवाल किया जाए, कोई पूछे आपसे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान बदा अल इन अल इस्लाम कद बदा गरीबा, इस्लाम गरीबी गुरबत की हालत में पैदा हुआ, क्या मतलब है इसका, इसका आगाज हुआ तो इसका मतलब क्या है, तो उन्होंने कहा इसका मतलब यह है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने नबी बनाकर मबूस किया, ये भी अल्लाह का करम है। शेख ने भी एक आयत पढ़ी थी, लकद बन अल्लाह अल मोमिनीन इस्बाहा सफीम रसूल मिन अनफुसिहिम, ये अल्लाह का एहसान है रसूलों की बासत, खाना पीना कपड़ा पहनना घर बार, हमको जितनी भी नेमतें मिली हैं सबसे अहम नेमत रसूल है, सबसे अहम रसूल नेमत कुरान है, रसूल और कुरान की हिदायत है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी बासत लोगों के लिए अल्लाह की तरफ से एक जरूरत का इंतजाम था, जैसे उसने खाना पानी दिया वैसे उसने हिदायत दी, और ये नेमत खाने पानी लिबास और सांसों से ज्यादा अहम है। तो हते आजुरी कहते हैं, इमाम आजुरी, कि जब कोई अल्लाह के नबी सल्लम मबूस हुए तो उस वक्त तो मुख्तलिफ मजाहिब पाए जाते थे, यहूद थे, मजूस थे, नसारा थे, बुत परस्त थे। अब जब अल्लाह के रसूल सल्लम ने अपनी दावत पेश करना शुरू की आपकी रसालत और नबूवत मिलने के बाद, तो इन मुख्तलिफ मजाहिब के मानने वाले लोगों में से कुछ लोग इस्लाम कबूल करते गए। अब जो अल्लाह के नबी सल्लम की दावत को कबूल करता वो अपने मजहब के लोगों में, अपने कबीले खानदान में अजनबी बन जाता, अरे ये तो बेदीन हो गया, हमारे दीन से हट गया, बाप दादा के तरीके से हट गया। कहा यही मतलब है, जहां तक मैं समझता हूं, शेख ने कहा कि अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि दीन इस तरीके से गुरबत की हालत में कि जो मुसलमान होता उसको लोग अजनबी महसूस करने लगते, उससे दूर होने लगते, उसके बारे में मुख्तलिफ किस्म के अलकाब और मुख्तलिफ किस्म के इल्जामात और तोहमतें जो है गांठ लेते, उसको बयान करते, लोगों में आम करते, और तफसील बयान की। फिर आगे कहा कि अब दूसरा के वह अब इसका क्या मतलब है, ठीक है उस वक्त गुरबत थी, आज की गुरबत क्या है, वह सयाऊद हो कमा बदा गरीबा, कि फिर से इस्लाम वैसा ही हो जाएगा जैसे गुरबत की हालत में पनपा था, फिर से गुरबत की हालत में लौट आएगा। तो इसका मतलब उन्होंने कहा, मैं ये समझता हूं कि ये जो ख्वाहिशें हैं हवा परस्ती है, ये आम होने की वजह से मुसलमानों में और लोगों के दरमियान मुख्तलिफ किस्म की बिदात, खुद साख्ता तशरीयात, नई नई तरीके और नए नए मसलक और मजहब तश्कील पाते जाएंगे। इमाम आजुरी ने तीसरी चौथी सदी में ये बात कही है, आज उसको फैलाकर आज के माहौल में देखिए कि नई नई तंजीमें, नए नए ग्रोह, नई नई तो जो है दानिशवरों की और मुफक्किरीन की तरफ से नई नई फिक्रें, जो मकातिब फिक्र और तरीके कार राय जो राय दावत के तरीके, फला जमात फला मौलाना साहब ने शुरुआत की उसमें फजाइल बयान किए जाते हैं, फला जमात इस्लाम को इख्तदार में और कुव्वत में लाने का तरीका है, फला अल्लामा ने किया, फला बुजुर्ग और मुफक्किर ने किया, ये मुख्तलिफ किस्म के अफकार आज जो हमारे दरमियान पाए जाते हैं और आलम इस्लाम की एक बहुत बड़ी तादाद इनसे मुतासिर है, वो इस तशरी को समझें। इमाम आजुरी कह रहे हैं कि ये अहवा ख्वाहिशात बिदात और खुराफात जो मुख्तलिफ लोगों में फैल रही हैं, इसकी वजह से अब मामला यह हो गया कि कुरान और हदीस के खालिस दीन और हकीकी दीन पर जो शख्स अमल करता है, जो उसके अकीदे और मनहज को इख्तियार करता है, वो मुसलमानों में अजनबी महसूस हो जाता किया जाता है। कह रहे ये कौन सा दीन लाया है, ये नई बात कर रहा है जबकि ये सबसे पुरानी है। अहलुल हदीस अहलुस सुन्ना वल जमा,
हिंदुस्तान में अहलुस सुन्ना वाल जमा गलत लोग जो है इस्तेमाल करते हैं तहरीक, हिंदुस्तान में अहलुस सुन्ना वाल जमा कहलाने के मुस्तहिक सिर्फ और सिर्फ अहलुल हदीस हैं। ये मैं स्टेज पे उलमा के सामने कह रहा हूँ और ये एक इस्तिलाह है और उन्हीं के लिए इस्तेमाल होती थी। खैर, तो मैं अर्ज कर रहा था कि नए नए अफकार और ख्यालात ने इस तरीके से खालिस इस्लाम को मजरूह कर दिया। ये मुख्तलिफ फिरके और हर फिरका दावेदार है। यहाँ एक सवाल ये भी है कि सब अपने आप को मुसलमान कहते हैं, सब कुरान और हदीस से इस्तेदलाल करते हैं, फिर ये इख्तलाफ क्यों? उसकी वजह यही है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में हमको मिलता है, कुरान में मिलता है, कि लोगों ने अहवा परस्ती शुरू कर दी, कुरान और हदीस दीन के मसदर को मसादिर को मजरू कर दिया, इस्तेदलाल के नए नए तरीके इख्तियार किए, दूसरी कौमों के अफकार ख्यालात अकलियत पसंदी से मुतासिर हो गए, उनके अफकार को लेकर दीन में शामिल कर दिया। नतीजा ये निकला कि दीन की तालीमात में तब्दीलियां आई, जिसने जैसा नया रास्ता नया उसूल बनाया वो नया फिरका बनता गया और गुमराही आती गई, और हर कोई इस्लाम का दावेदार है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए फरमाया था कि मेरी उम्मत के 73 फिरके होंगे और वो हुए हैं। ये आज हम देख रहे हैं कि इस तनाजुर में कितनी शदीद जरूरत है हमारी नई नस्ल को, बल्कि बहुत सारे पुराने लोगों को, हमारी ख्वातीन और औरतों को, कि खालिस इस्लाम बताया जाए। यहां मैं इशारा कर दूं, वक्त मेरा घट जाएगा असल मौजू से मुतालिक, लेकिन फिर भी जरूरी है कि बाज़ उलमा ने कहा कि इस्लाम की गुरबत के माना में यह भी दाखिल है कि लेन देन में, मामलात में, हलाल और हराम में, रस्म और रिवाज के मामले में भी हम देखेंगे कि इस्लामी समाज और माशरे में लोगों ने नए नए तरीके इख्तियार कर लिए, शादी ब्याह के तरीकों में, लेन देन के मामलात में और दूसरे जिंदगी के मामलात में एक नई रस्म, नया तरीका इख्तियार किया। अब एक आदमी कुरान और हदीस पर अमल करना चाहता है और वो लोगों से कहता है कि शादी ब्याह का ये तरीका कुरान और सुन्नत के खिलाफ है, या कुरान और हदीस के मुताबिक आप मामलात कीजिए, लेन देन कीजिए, फला जश्न और जुलूस मनाइए अल्लाह और रसूल के मुताबिक, तो लोग अपने इख्तियार किए और बनावटी बाप दादा के तरीकों में इतने ज्यादा मुनहमिक और फरेफ्ता होते हैं कि कुरान और हदीस की बात बताने वाले के ताल्लुक से उसकी बात को नापसंद करते हैं, मुखालफत करते हैं, उससे नफरत करने लगते हैं कि यह तो हमारी रस्म रिवाज के मुखालिफ के खिलाफ जा रहा है। यह भी गुरबत के माने में शामिल है। और आज देखिए कुरान और हदीस को मानने वालों के बीच में भी आज ऐसी बहुत सारी चीज़ें नजर आएंगी। इसलिए भी ये ज़रूरी है कि हम अपने घरों में, अपनी औरतों में, माओ बहनों को इस्लाम की जो है खालिस तालीमात से आशना कराएं। मेरे भाइयों, ये बहुत ज़रूरी है। अब दूसरा पहलू कि इस्लाम का माना क्या है। इस्लाम सीन लाम मीम से बना है। इब्ने फारिस रहमहुल्लाह कहते हैं कि सीन लाम मीम का जो मादा है, इसके बाब में जो माना बनता है वो सेहत और आफियत के माना में आता है। हम उर्दू में बोलते हैं ना, तुम पर अस्सलाम वालेकुम, ये अरबी हमारे तालीम दी, अल्लाह सलाम अल्लाह का नाम भी है, तो सलामती का माना, सलामती और आफियत के माना में इस्तेमाल होता है। और इसी के बाब से इब्ने फारिस कहते हैं कि अल इस्लाम है, और अल इस्लाम का माना है अल इनकियादो वल खुदू, ताबेदारी इख्तियार करना, तस्लीम और रजा, अपने आप को किसी के हवाले कर देना, उसकी बात को मानना, तस्लीम करना, यह है इस्लाम। और एक आदमी जब इस्लाम कबूल करता है, मुसलमान होता है, तो गोया वो अल्लाह और रसूल की बात को ना मानने से अपने आप को बचा लेता है, अल्लाह और रसूल के हवाले अपने आप को करता है। हत इब्राहिम से अल्लाह ने फरमाया, वही क्या है, जब तुम्हारे रब ने जब इब्राहिम से कहा असलिम, ताला असलम तो रब्बिल आलमीन, कि तुम इस्लाम ले आओ, ताबेदार बन जाओ, तो उन्होंने कहा असलम तो ले रब्बिल आलमीन, मैं रब्बुल आलमीन का ताबेदार बन गया, अपने आप को उसके हवाले कर दिया, पूरा पूरा तस्लीम और रजा इख्तियार कर लिया। यह इस्लाम का लुगवी माना है। शरई एतबार से इस्लाम किसे कहते हैं, इसके दो तीन माना है, उधरा इल्मी बात हो जाएगी, मैं सरसरी सा जिक्र करूं कि एक इस्लाम कौनी है, इस्लाम कदरी भी कहते हैं। कायनात में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर चीज को पैदा किया, निजाम बनाया, तो पूरी कायनात अल्लाह के निजाम के ताबे है और उसके फर्मा बरदारी कर रही है। सूरज, चांद, सितारे, पेड़ पौधे, पहाड़, समंदर, दरिया, मछलियां, जानवर, जितने हैं सब अल्लाह के कानून पर चल रहे हैं। और अल्लाह ने तकदीरी और कायनाती एतबार से, तखलीकी एतबार से जो उसूल जाब्ता बनाए, कोई उससे हट नहीं पाता। एक काफिर के घर भी माँ बाप शादी ब्याह होती है, तो माँ बाप के जो प्रोसीजर है मिलाप से बच्चा पैदा होता है, उसकी नशोनुमा होती है। इस माना में कौनी इस्लाम में काफिर और मोमिन भी, काफिर भी जो है अल्लाह के कानून पर चलने पर मजबूर है।
वो अल्लाह पर ईमान नहीं रखता, हाँ तकदीर के उमूर पर चलता है, इख्तियारी उमूर में नहीं, ये गैर इख्तियारी उमूर है। एक इस्लाम का शरई माना है, दूसरा इसकी भी इस्लाम की दो तारीफ की लोगों ने, एक इस्लाम इस्लाम आम, आम इस्लाम वो है जो तमाम अंबियाए कराम, मैं अपने अल्फाज में शॉर्ट करके बयान कर रहा हूँ, आम इस्लाम यह है जो तमाम अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम ने पेश किया, हते आदम हते नूह अलैहिस्सलाम से लेकर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम तक, तमाम उस अंबियाए कराम का इस्लाम का दीन एक था। हनीफ मुस्लिम असमाना अला फितरतिल इस्लाम व अला कलिमतिल इखलास व अला दीन नबीना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला मिल्लत अबीना इब्राहिम हनीफ मुस्लिम व मा काना मिनल मुशरिकीन। ये सुबह और शाम के अस्कार में हमको सिखाया अल्लाह के रसूल ने कि हम फितरत इस्लाम पर हम सुबह कर रहे हैं, व अला कलिमतिल इखलास कलिमा इखलास पर ला इलाहा इल्लल्लाह, हाँ व अला दीन नबीना मोहम्मद अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर और अपने बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत पर जो यकसू थे, सिर्फ अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होकर होने वाले, सबसे कट कर अलट कर सिर्फ अल्लाह की तरफ रुख करने वाले मुस्लिम थे, वो भी मुस्लिम थे, वमा काना मिनल मुशरिकीन और मुशरिकीन में से नहीं थे। सारे अंबिया का बुनियादी तौर से दीन तौहीद था, इसीलिए शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमहुल्लाह ने अल इस्लाम की तशरीह तारीफ ये की, अल इस्तिस्लाम लिल्लाह बित्तौहीद वल इनकियाद लहू बित्ताह वल बराअत मिनश्शिर्क व अहली। ये उन्होंने इस्लाम की तारीफ की जो इस्लाम आम की तारीफ में उलमा ने शुमार किया कि अल इस्तिस्लाम लहू बित्तौहीद के तौहीद के साथ अल्लाह तबारक व तआला के सामने झुक जाना, उसके सामने पूरा पूरा तस्लीम और रजा इख्तियार कर लेना, उसकी बात को मान लेना, और वल इनकियाद लहू बित्ता इताअत के साथ उसकी ताबेदारी करना, वो जो भी हुक्म दे रहा है उसको करना, जिससे मना कर रहा है रुक जाना, वल बराअत मिनश्शिर्क व अहली और शिर्क और अहले शिर्क, शिर्क और मुशरिकीन से बेताल्लुकी बराअत इख्तियार करना, ये इस्लाम आम है, आम इस्लाम। अब इस्लाम खास हा? और जब हम इस्लाम बोलते हैं तो ये इस्लाम खास ही मुराद होता है अमूमन, वो दीन इस्लाम उसे कहते हैं, वो दीन जो अल्लाह तबारक व तआला ने जिसे देकर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भेजा, आपकी लाई हुई तमाम तालीमात को हम इस्लाम कहते हैं, जिसकी बुनियाद, जिसके बहुत से शोबे, ईमान के बहुत सारे शोबे हैं, उसमें सबसे अफजल ला इलाहा इल्लल्लाह तौहीद, जिसकी बुनियाद है तमाम अंबिया के दीन की तरह, और सारी तालीमात इसमें शामिल है जो अल्लाह के रसूल सल्लम और कुरान ने दी, ये इस्लाम खास है। और जब हम इस्लाम कह रहे हैं, जैसा कि मैंने कहा, यही मुराद होता है। अब इसकी कुछ तफसीलात में हम जाएं, मिसाल के तौर पे इस्लाम की और भी कई लोगों ने तारीफात की हैं, अलग अलग माना बयान किया है, अल्लामा इब्न तैमिया वगैरह इसकी तशरीह करते हुए कहते हैं कि इस्लाम की जड़ और बुनियाद यही है कि बंदा अपने आप को पूरी तरीके से अल्लाह के हवाले कर दे, उसकी तौहीद को इख्तियार करे, भरोसा करे तो उसी पर, मांगे तो सिर्फ उसी से, मदद तलब करे तो उसी के जरिए और उसी के लिए, खौफ सिर्फ उसी का रखे, उम्मीद सिर्फ उसी से बांधे, दीन और शरीयत सिर्फ उसी से लेवे, दुनिया के कानून और दीन के एतबार से किसी और की तरफ ना देखे, हर मामले में उसके सामने सर निगू हो जाए, यही तमाम अव्वलीन और आखिरीन का हकीकी दीन है, और इसी की बुनियाद पर इस्लाम की पूरी इमारत खड़ी है। अब इस तशरीह में आप देखें कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह, एक मैं इशारा कर दूं कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम सहाबा के बीच आपके पास आए, हाँ हजरत उमर की बुखारी मुस्लिम की लंबी हदीस है, वक्त ज़्यादा हो जाएगा इसलिए पूरी हदीस ना पेश करते हुए सिर्फ मफहूम को इख्तिसार के साथ नकल करूँ, उन्होंने पूछा मल इस्लाम, इस्लाम क्या है, तो आपने पाँच चीज़ों को बयान किया, हाँ अल इस्लाम व अंतशद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्नी मुहम्मद व अन्नी रसूलुल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह व अन तुकीम सलाह व तूत ज़का व तूत व इकाम शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह व इकाम सलाह व इता ज़का व सौम रमज़ान व हज इन इस्तताअता इलैहि सबीला। ये इस्लाम के पाँच अरकान, शहादतैन अल्लाह और उसके रसूल की गवाही देना, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, हाँ शायद मैं अरबी इबारत में एक चीज़ ज़कात छोड़ दिया था, हाँ ये पांच चीज़ें व इता ज़का, ये पांच चीज़ें अरकान इस्लाम कहलाती हैं। क्यों इसको अरकान कहा गया, इस पर उलमा ने बड़ी प्यारी प्यारी तशरीहात की हैं, उसका मौका नहीं। ये पांच अरकान बराह रास्त दुनिया के तमाम मुसलमानों पर हस्बे इस्तेताअत फ़र्ज होती हैं, जबकि दूसरे अहकामात में इसके मुकाबले में कहीं ज़्यादा छूट नज़र आती है, कुछ पर फ़र्ज होता है, कुछ पर नहीं होता है।
ये पांच अरकान फर्ज है और ये अपनी असल और बुनियाद में दीन की तमाम मतालिब को अपने अंदर समेटते हैं। और जब लफ्ज इस्लाम इंफरादी तौर पर बोला जाता है तो इसमें ईमान और एहसान भी शामिल होता है, जब इन सबको इकट्ठा बोला जाता है तो इनके माना अलग अलग होते हैं। चुनांचे हजरत जिब्रील ने फिर आपसे पूछा कि ईमान क्या है, तो आपने छह ईमान की बुनियादों को बताया, अल्लाह पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, रसूलों पर ईमान, किताबों पर ईमान, रसूलों पर ईमान, यौम आखिरत पर ईमान और तकदीर के भले बुरे पर ईमान, ये छह बुनियादें ईमान की है। पूछा एहसान क्या है, तो फरमाया कि अंताबुदल्लाह का अन्ना का तरा फ़ैलम तकुन तराहो फ़इन्नहु यराक, कि तुम इस तरह अल्लाह की इबादत करो जैसे तुम उसे देख रहे हो, अगर ये नहीं तो कम से कम ये कि वो तुम्हें देख रहा है। फिर कयामत की अलामतों के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिर में, ये हदीस के आखिर में है, कि चंद दिनों के बाद हज़रत उमर जो रावी हदीस है उनसे पूछा कि जानते हो ये आकर सवाल करने वाला शख्स कौन था, तो उन्होंने कहा अल्लाह और रसूल बेहतर जानते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि वो जिब्राइल थे, अताकुम लियुअल्लिमकुम दीनकुम, ये इसलिए आए थे कि तुमको तुम्हारा दीन सिखाएं। देखा आपने, गौर किया आपने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अभी शेख खलीलुर रहमान खुद वक्त पेश कर रहे हैं आपको कि तालीम अरबी की देवें, कुरान की और हदीस की जबान सिखाएं। हाँ, अल्लाह ताला ने ये एहतमाम किया, हमको सिखाया कि तालीम देने के लिए हजरत जिब्राइल को अल्लाह के रसूल के पास भेजा, वो सवाल कर रहे हैं, अल्लाह के रसूल जवाब दे रहे हैं, तो जिब्राइल कह रहे हैं कि हाँ आपने सही जवाब दिया। ये पूछना और जवाब देना अहले इल्म से ये तालीम का एक तरीका है। और मैं यहां ये कहना चाहता हूं कि अल्लाह के नबी से अल्लाह ताला ने ये एहतमाम किया कि जिब्राइल के जरिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से लोगों को खालिस इस्लाम सिखाने का एहतमाम किया। लिहाजा जो हजरत जिब्राइल ने बताया वो खालिस इस्लाम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की गोया ये इसमें जो तशरीह की, इन तमाम चीजों को मिलाकर हम आगे बढ़े कि अल्लाह तबारक व तआला ने कयामत तक लोगों को जामे जामेउल कमालात और मुकम्मल शरीयत के साथ जिस शख्सियत को भेजा वो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। और आपको जो दीन देकर दुनिया पर हुज्जत कायम की कयामत तक के दुनिया के किसी भी खित्ते और हिस्से में रहने वाला इंसान हो, आपके आने के बाद अगर आपको जानकर ईमान नहीं लाया तो जन्नत में नहीं जाएगा। सही मुस्लिम की हदीस है, वल्लज़ी नफ्सी बियदी, कि उस जात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, लायस्मा भी रजुल मिन उम्मती सुम्मा ला युमिनु भी, कि मेरी उम्मत का कोई भी शख्स मेरे बारे में सुने और मुझ पर ईमान ना लाए, वो यहूदी हो या नसरानी हो, इल्ला अदखलहुल्लाहु नार, अगर वो ईमान नहीं लाता मुझ पर तो वो जहन्नम में गया। माजी के सेगे से है, इन्हें पक्का है उसका जाना जहन्नम में अगर नबी सल्लम को नहीं माना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान के किसी और नबी को माना, अब बाद में झूठी नबूवत को, तो भी नबी को नहीं माना, सच्चे अंबिया की तस्दीक करना और झूठे नबियों का इनकार करना ईमान का तकाजा है। अच्छी तरह दिमाग में बिठाइए, ये आपके और मेरे दुश्मनी की बात नहीं है, आपके और मेरे निजात का मामला है। अगर आपने झूठी नबूवत या झूठे तरीकों, गलत खालिस इस्लाम की बजाय मिलावट वाले इस्लाम को माना, तो नुकसान किसका है? आप यहां हमसे लड़ेंगे, बहस करेंगे, ये कहेंगे कि मौली साहब हमारे खिलाफ बोल के गए। जी नहीं, आपके खिलाफ नहीं, आपके लिए बयान कर रहे हैं जो सच्ची बात जानते हैं। पूरी जिम्मेदारी के साथ अल्लाह ताला ने इसका मुकल्लब बनाया है, कुल्लुकुम राइन व मसूलुन अन रायतिही, ये जो इल्म अल्लाह ने थोड़ा सा दिया है उसकी बुनियाद पर ये हम कह रहे हैं कि खालिस इस्लाम वही है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के सामने पेश किया। चुनांचे वो खालिस इस्लाम कैसा है, आगे हम बढ़ते हैं। इस्लाम की तारीफ और थोड़ी सी तशरीह मैंने की, अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो दीन दिया गया उसके बारे में अल्लाह का क्या फरमान है। अल्लाह ने फरमाया अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। अल्लाह ताला के, अल्लाह के रसूल के आखिर दौर में ये कुरान की हज के दरमियान नाजिल हो रही यौम अरफा को, आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया, व अतममतु अलैकुम निअमती और अपनी नेमत को तुम पर पूरी कर दिया, व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना और इस्लाम को बतौर दीन तुम्हारे लिए पसंद कर लिया। कितना साफ सीधा है, हमें का हर शख्स इस आयत को बहुत बार सुन चुका है लेकिन इस आयत की गहराइयों को नहीं समझता। अगर इसको हम समझें तो ये उल्टे सीधे नए नए दावों और नई नई बिदात और खुराफात से हम मुतासिर नहीं होंगे। ये कुरान की ये एक आयत मैं दावा कर रहा हूं दुनिया की हर बिदत का रद्द करती है। दुनिया की हर बिदत का, खालिस इस्लाम में जो भी मिलावट की जाए उसका यह रद्द करती है। अल्लाह का दीन रसूल ने पूरा पेश किया कि नहीं किया? कुछ कमी रोकी,
कितनी हदीसें हैं, उलमाए कराम यहां मौजूद हैं, वक्त इजाजत नहीं देगा अगर मैं बयान करूं कि कोई भी नबी अल्लाह ने उसको उम्मत के हक में जो खैर था बताया उसने उम्मत को बता दिया, छुपाया नहीं। जो शर है उम्मत के लिए नुकसान की बात है, अल्लाह ताला रसूल ने उसको छुपाया नहीं। अल्लाह के रसूल ने हज्जतुल वदा के मौके पर तमाम जम्मे गफीर से सहाबा, 1 लाख से ज्यादा सहाबा इकराम ने सवाल किया था, अला हल बल्लाख, तो क्या मैंने पहुंचाया नहीं? सबने कहा भला हमने गवाही दी है, यकीनन आपने क्यों नहीं पहुंचा दिया? आपने अल्लाह के रसूल ने आसमान की तरफ उंगली उठा के की कि अल्लाहुम्मा शद, अल्लाहुम्मा शद, अल्लाहुम्मा शद, ऐ अल्लाह गवार है, गवार है, मैंने पहुंचा दिया। और जो दीन में नए नए काम कर रहे हैं वो ये गवाही दे रहा है, वो ये कह रहा है, झूठी बात कर रहा है, ये अल्लाह के रसूल ने पहुंचाया नहीं, मेरे पीर साहब बता रहे हैं, मेरे बुजुर्ग और इमाम ने मुझको ये बताया जो नबी ने नहीं बताया था, फला दानिश्वर फला ने अपनी किताब में यह लिखा है जो अल्लाह के रसूल ने नहीं बताया था। अल्लाह के रसूल सल्लम की हदीसों में या दीन में कुरान की शरीयत में उसको कमी लगती है, तभी तो वो बिदत का इजाद कर रही है। मैं नहीं, सलफ के बहुत से अकवाल हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में कहा वाना अनज़लना अलैकल किताब किताबा तिबयानन लिकुल्लि शय, सूरह नहल की आयत नंबर 99, कि हमने तुम पर किताब को नाजिल किया जो हर चीज के बयान है, बयान करने वाली है, वह हुदन व रहमतन व बुशरा लिल मुस्लिमीन, और ये हिदायत है, बशारत है, रहमत है मुसलमानों के लिए। ये एक आयत सिर्फ समझिए, खालिस इस्लाम का जवाब मिलेगा कि कुरान हर मसले का, कुरान हर मसले का बयान है। क्या मतलब? अभी हम उनके लिए हदीस कहते हैं कि इसकी वजह से पता चलता है कि हदीस की जरूरत नहीं है। जहालत, जैसे हमारे यहाँ भी है ना, क्या हजरत ईसा आने वाले हैं तो दूसरा नबी, फिर हजरत ईसा को मारने की कोशिश करते हैं कि कुरान की आयतों से पता चलता है सब नबी मर गए तो हजरत ईसा भी मर गए, अब वो मर गए तो उनकी कुर्सी खाली हुई तो कौन मसीह आने वाला है, तो फिर अपने बुजुर्ग को, अपने पेशवा को बिठा दिया कि ये उस कुर्सी के लायक है। ऐसे ही जितने बातिल परस्त हैं, फुसफुसी भोंडी और बकवास किस्म की दलीलों के जरिए से अपनी जहालत और बिदत को साबित करने की कोशिश करते हैं, और ये हमारे लाइलमी है, खालिस इस्लाम से नावाकफियत का नतीजा है कि हम ऐसे झूठे दावेदारों से मुतासिर हो जाते हैं, उनके पीछे भागने लगते हैं। इन बिदात और खुराफात के राइज होने की वजह, हमारे घरों में हमारे नौजवानों के इन्हराफ की वजह, गलत रास्तों पे जाने की वजह, हमारी बच्चियों के जो आज मुर्तद हो रही हैं, गैरों से शादियां कर रही हैं, जो इस्लाम के अहकामात पर एतराज करते हैं, तंज करते हैं, हदीसों को अक्ल और मुख्तलिफ किस्म के उसूलों की शान पर रखकर रद्द करने की कोशिश करते हैं जबकि वो हदीसें साबित हैं, ये असल में जाहिल है। कुरान सुन्नत उसके उलूम, उसकी गहराइयों को और उसकी मजबूतियों को समझते ही नहीं, ये दूसरों से मुतासिर मरहूब है, अपनी जहालत और कम इल्मी को वो उलमा की जहालत समझते हैं। कह रहे ये तो 1400 साल पुरानी बात करते हैं, 1400 साल के बाद भी मजीद, मैंने ये बहुत जगह कही है, नौजवान सुन लें, हाँ कितनी भी तरक्कियात कर ले, आज के दुनिया में रुए जमीन पर सबसे ज्यादा साइंटिफिक, सबसे ज्यादा जदीद, सबसे ज्यादा इंसानी फितरत के मुताबिक, सबसे ज्यादा इंसानी मसाइल को हल करने वाला, साइंस टेक्नोलॉजी की आंखों में आंखें डालकर खड़ा रहने वाला कोई दीन रुए जमीन पर है तो वो सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम का सही और खालिस इस्लाम है। कोई दीन और मजहब साइंस टेक्नोलॉजी की आंखों में आंखें डालकर खड़ा रहने की ताब नहीं रख सकता, इसलिए उन्होंने उसूल बनाया कि मजहब और साइंस और हुकूमत और मजहब ये दो अलग अलग चीजें हैं, मजहब इंसान का इनफरादी मामला है। क्यों ये कहना पड़ा? इसलिए कि उनका मजहब टिक नहीं सकता जदीद तहकीकात और तरक्कियात के सामने। इस्लाम ये नहीं कहता, इसलिए कि इस्लाम मुकाबला करता है, और जिस जिस मामले में इस्लाम के सामने किसी ने चैलेंज किया आखिर में उसने घुटना टेका और माना कि इस्लाम सही है मैं गलत हूं, साइंस भी वही मान रहा है, आहिस्ता आहिस्ता घुटने टेक रहा है, बहुत से उम्र में टेक चुका है और अभी टेकना बाकी है। तो मैं अर्ज कर रहा था कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये फरमाया कि ये तिबयानन लिकुल्लि शय, तो तिबयानन लिकुल्लि शय का मतलब क्या? आपके अब्बा का नाम, अम्मी का नाम भी इसमें है। हाँ, कुरान किस चीज की किताब है? यह हिदायत की किताब है, तो हिदायत के लिए, अकीदे के लिए, मनहज के लिए, इस्लामी उसूल और जिंदगी के जरूरी मसाइल के लिए किन चीजों को करना है, किन को नहीं करना है, कैसे बचना है शैतान के वसवसे से, गुमराही के रास्ते से कैसे अपने आप को महफूज रखना है, ये सारी चीजें जो बंदों की जरूरत है कुरान में बयान की गई है। अल्लामा इब्ने तैमिया कहते हैं कि अगर कोई शख्स ये कहता है, अगर कोई शख्स ये कहता है कि मुझे कुरान हदीस के अलावा किसी और भी चीज की जरूरत है, ये काफी नहीं है, तो उसका कुरान और हदीस से मुताल्लिक इल्म बहुत कमजोर है, ज़ईफ़ है। यानी दूसरे लफ्जों में यूं कहूं कि मुनकरीन हदीस और ये कुरान हदीस पे इतराज़ करने वाले जाहिल हैं।
अल्लामा इब्ने तैमिया आगे कहते हैं, वो कहते हैं इसलिए कि जो शख्स कुरान और सुन्नत की सही मारिफत रखेगा, उसका इल्म रखेगा, वो इत्तेबार मारिफत में कम है, और जो सही मारिफत और इल्म रखेगा वो अव्वलीन और आखिरीन का इल्म अपने पास इकट्ठा रखेगा। अव्वलीन और आखिरीन का इल्म उसके पास इकट्ठा होगा, और उसको ये इल्म कुरान सुन्नत का दूसरे उलूम और दूसरे फुनून से बेनियाज कर देगा, उसको जरूरत नहीं रहेगी हिदायत के मामले में। आगे कुरान ने कहा कि ये हिदायत है। अब अगर आप ये कह रहे हैं या आज का जदीद कोई मुफक्किर साइंटिस्ट कोई मुनकिर हदीस कोई जदीद नबूवत का मानने वाला कि कुरान काफी नहीं है हदीस काफी नहीं है जदीद दौर में कुछ और जरूरत है, इसका मतलब अल्लाह की ये बात गलत है। अल्लाह कह रहा है कि ये हर चीज का बयान है, अल्लाह कह रहा है कि ये हुदा है हिदायत है। अब बताइए कि कुरान और हदीस में मजमे से सवाल कर रहा हूं कि कुरान और हदीस में जो बातें बयान की गई है सैयदना अबू बकर सिद्दीक उमर फारूक उस्मान गनी हजरत अली दीगर सहाबा ने जिस दीन को माना अकीदे में अमल में इबादत में नमाज रोजा हज जकात और जिंदगी के दूसरे मामलात में निकाह तलाक और दूसरे तमाम उमूर में जितना माना उन लोगों ने, अगर हम उतना ही मानेंगे तो हमारे निजात के लिए काफी है कि नहीं है जी? काफी है, यही खालिस इस्लाम है। खालिस इस्लाम वो है हमारा उन्वान है ना, जिसको अल्लाह ने रसूलुल्लाह सल्लम पर नाजिल किया और जिसको कहा कि ये आज के दिन हमने दीन को मुकम्मल कर दिया, वही खालिस इस्लाम है कुरान और सुन्नत। खालिस इस्लाम वो है जिसके इख्तियार करने वालों को अल्लाह के अल्लाह तबारक व तआला ने कहा रज़ी अल्लाह अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह उनसे राजी हुआ वो अल्लाह से राजी हुए। अल्लाह से वो राजी कैसे हुए? अल्लाह के हर हुक्म पर दिल के और जाहिर से अपने अपने खुशी के साथ अमल करके, जान गर्दन भी कटानी पड़ी तो पसंद किया मुस्कुरा के मौत का इस्तकबाल किया, ये उनका राजी हुआ होना। और अल्लाह उनसे राजी हुआ क्यों? इसलिए कि वो सच्चे मुसलमान सच्चे ईमान वाले बने। तो जिस इस्लाम से अल्लाह राजी हुआ वो खालिस है या बाद वाला इस्लाम खालिस होगा जिसमें मिलावट हुई? मैं सवाल कर रहा हूं, खालिस इस्लाम वो है सैयदना अबू बकर सिद्दीक और तमाम सहाबा वाला जिससे जिनसे अल्लाह जिसको इख्तियार करने वालों से अल्लाह राजी हुआ। खालिस इस्लाम जिन लोगों ने कबूल किया उसकी बुनियाद पर अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लम के जमाने से ही फतूहात और फैलाव का सिलसिला शुरू कर दिया। फिर सैयदना अबू बकर सिद्दीक उमर फारूक उस्मान गनी के जमानों में हम देखते हैं कि दुनिया के एक तिहाई से ज्यादा हिस्से पर मुसलमान फैल गए, फतूहात का सिलसिला फैलता चला गया। वाद अल्लाह उल्लज़ीन आमनु मिनकुम वअमिलुस्सालिहात की ताबीर, अल्लाह ताला का ये वादा पूरा हुआ कि इस्लाम को और मुसलमानों को गलबा हासिल होना शुरू हुआ। दुनिया के माहिरीन और तारीख दान लोग हैरान हैं, गैर मुस्लिम भी, कि मुसलमानों को इतनी कम पीरियड में कम मुद्दत में इतनी कामयाबी कैसे मिली कि इलाकों के इलाके गालिब फतेह हासिल करें, और सिर्फ दुनिया की फतेह नहीं दुनिया के बादशाहों की तरह के जमीन अपने कब्जे में ले ली बादशाह बन गए। इतना ही नहीं बल्कि उन लोगों ने इलाकों को फतेह करने के साथ साथ दिलों को भी फतेह किया। अभी शेख अरबी जबान के लिए 6 महीना कह रहे थे ना, आप गौर कीजिए कि जिन जिन इलाकों में मुसलमान गए फतह फतुहात हुई वहां बड़े बड़े अरबी के उलमा पैदा हो गए कुछ ही सालों में। ये इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम तिर्मिजी इमाम तिर्मिजी इमाम इब्ने माजा हाँ इमाम अबू दाऊद ये मुहद्दिसीन कहां के हैं? ये फारस के हैं मावराउन नहर के इलाके के हाँ, ये बाद में फतह हुआ, इनकी जबान फारसी थी लेकिन जब इस्लाम लाया इस्लाम सीखा तो उलूम अरबिया और इस्लामिया के माहिर बन गए इमाम बन गए। तो लोगों ने फतवा ये खालिस इस्लाम जो है जो फतूहात दिलाता है। हमारा इस्लाम क्या है? हम जलील खार हो रहे हैं, मारे जा रहे हैं, काटे जा रहे हैं, लोगों ने सियासी हथकंडा बना रखा है, खिलौना बना रखा है जो जब चाहता है मुसलमानों को इस्तेमाल करता है, जान से खेलता है, माल बर्बाद करता है, इज्जतें लूटता है, हमारे कारोबार जायदाद पर हमला करता है, हमारे जिस नौजवानों को जब चाहता है आपस में लड़ा देता है, गुमराह कर देता है। कोई जज्बाती फिक्र आती है मुसलमानों को जिहाद और फला उन्वान के तहत गलत रास्तों पर ले जाता है, वो बुजुर्गों की उलमा की सुनने को तैयार नहीं, खालिस इस्लाम को जानने के लिए तैयार नहीं। ये किस लिए है, किस वजह से है? जितने गुमराहियां हैं ये सब के सब कुरान सुन्नत सहाबाए कराम के मनहज को ना समझने की वजह से है। शरीयत के मसदर को जहां से शरीयत ली जाती है उसको मजरूह कर देने की वजह से है कि कुरान और सुन्नत की बजाय आप फला बुजुर्गों से सीख रहे हैं, उसने जो तशरी की अब एक तंजीम बन गई, उस तंजीम के बानी ने इस्लाम की जो तशरी की हाँ मैं नाम लेना नहीं चाहता,
कि फला तंजीम हमने जमात से जुड़े हैं तो इसके बानी फला बुजुर्ग हैं, इतने बड़े आलिम। मैं अक्सर तकरीरों में इमाम शाफई और लैस बिन साद का जुमला दोहराता हूँ जिस पर लोग मुस्कुराते हैं, लेकिन मैं उसे हिंदुस्तान की ज़रूरत समझता हूँ कि कोई आदमी हवा में उड़े, पानी पे चले, या आग में बैठकर खेले, और मैं आगे बढ़ाता हूँ उसमें उनका जुमला नहीं है कि वो करामत करामत खेले, ऐशा के वजू से फजर की नमाज 40 साल 80 साल जिंदगी भर पड़े, जिंदगी में एक वजू किया हो कभी ना टूटे, अगर कोई ऐसा है मान ले, तो क्या आप उसको ये कह सकते हैं कि उसने जो दीन दिया हमको कबूल करना चाहिए, या उसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम पर आप बिठा सकते हैं? अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लम को क्या मकाम दिया? मसलन कुरान की एक आयत, वमा आताकुम रसूल फखुदूह वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, सबको याद है, जो रसूल दे ले लो, जिससे मना कर दे रुक जाओ। क्लियर? अब मुझे बताइए कि एक आदमी हवा में उड़े, पानी पे चले, हाँ, उसके 1 करोड़ फॉलोअर्स हो, पूरी दुनिया फॉलोअर बन जाए, क्या उसके बारे में आप ये कहेंगे कि वो जो दे ले लो, वो जिससे मना कर दे रुक जाओ, बहुत बड़ा मुफक्किर है, बहुत सी किताबें लिखा, हाँ, हवा में उड़ता है, पानी पे चलता है, ऐसा बुजुर्ग है, वैसा बुजुर्ग है, इस वजू से वो नमाज पढ़ता है, क्या नबी का मकाम हासिल कर सकता है? नहीं कर सकता। अल्लाह के नबी मूसा और ईसा अलैहिस्सलाम भी आ जाए तो अल्लाह के रसूल की शरीयत को मानना पड़ेगा, जब उनको मानना पड़ेगा तो ये नया नबी कहां से आ गया, इसकी क्या जरूरत है? कोई जरूरत नहीं है। बरतानिया ने जिसको महबूस किया और पता चला यहां कुछ मानने वाले बहुत सारे लोग हैं, तौबा करें, मालूम करें, ये हम आपकी दुश्मनी में नहीं बोल रहे हैं, आपकी मोहब्बत में बोल रहे हैं, आपने हमारी बात मान ली तो आपका फायदा, तहकीक कीजिए। तो जो रसूल दे उसे ले लो, ये शख्सियात, झूठी नबुआत, ये नए नए उसूल, जाब्ते, नए नए मसलक, शख्सियतें, और ये बुजुर्ग और वह बुजुर्ग, कोई बुजुर्ग होगा उसकी बुजुर्गी से हमको इनकार नहीं है, लेकिन उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम देना, ये खालिस दीन को मजरू और दागदार और मिलावट वाला बनाना है, और वही मुसलमानों में हो रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या आपने दीन की कोई बात हमको छोड़ी? मैंने अभी बताया ना कि छोटी से छोटी बात, सही मुस्लिम और तिर्मिजी की एक हदीस है जो आपने बहुत बार सुनी होगी, कि एक यहूदी ने हजरत सलमान फारसी उलमाए सहाबा में से, उनके मुसलमान होने की तारीख मैं अपनी माओ बहनों से, नौजवान लड़कों से कहूंगा कि तारीख में रिवायत पढ़े हजरत सलमान फारसी कैसे मुसलमान हुए, इमाम बुखारी ने बाप बांधा है अपनी सही बुखारी में, छोटी सी हदीस लाई है, उनका वाकया इब्ने हिब्बान वगैरह में सही सनदों से मरवी है, कितनी मुशक्कतें उठाकर मुसलमान हुए। तो हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से एक यहूदी ने कहा कि अल्लामकुम नबीयकुम कुल्ल शय हत्तल खिरा, कि तुम्हारे नबी ने तुमको सारी चीजें सिखाई, यहां तक के पेशाब पखाने का तरीका भी सिखाया। तो हजरत सलमान ने कहा अजल, हाँ हाँ, टीवी चैनल पर आके मजरू नहीं हो गए, ये कुछ खरीदे हुए उलमा को बुलाया जाता है, जैसा बोलना है उनको बताया जाता है, वो आलिम होते नहीं हैं, इस्लाम का नुमाइंदा बन के इस्लाम की फजीहत का जरिया बनते हैं, हाँ, और मरूब होते हैं, जैसा सामने वाला चाहता है वैसा जवाब देते हैं, दब जाते हैं सही जवाब देने में। सलमान फारसी रजी अल्लाह ने खुल के कहा, दबे नहीं, एहसास से कमतरी का शिकार नहीं हुए, कहा नहा, ये इस पर फख्र है तो हमको, नहाना अन्नस्तक़बिल क़िबलता बिग़ायतिन व बौल, हमारे नबी ने हमको मना किया है कि अगर हम पेशाब पाखाना करें तो किबले की तरफ रुख करें, और नस्तंजिया बिल यमीन, इससे भी मना किया है कि हम दाहिने हाथ से इस्तिंजा और तहारत करें, और अन्नस्तंजिया बेअक़ल मिन सलासते अहजार, और इससे भी मना किया है कि हम 3 पत्थरों से कम, 3 ढेलों से कम से इस्तेंजा करें, अगर ढेले की पानी नहीं है तो ढेला, तो 3 ढेले से कम से इस्तेंजा करें, इससे भी मना किया, आओ नस्तंजिया बेराजीन आओ बे अजमिन, या ये इससे भी मना किया कि हम लीद से, जानवर का जो गोबर होता है उससे, या किसी हड्डी से इस्तेंजा करें, सफाई करें, तहारत करें, इससे भी मना किया, हमको इससे भी मना किया। पेशाब पखाने का तरीका भी हमारे नबी ने बताया, कौन सी चीज छोड़ी जो हमारे दानिश्वर मुफक्किर और नए नए उसूल वाले बताएंगे, हवा में उड़ने वाले, पानी पे चलने वाले दानिश्वर जिनको बहुत लाइक किया जाता है, अल्लाह के नबी सल्लम पढ़िए कि 5 चीजें 10 चीजें अलग अलग हदीस में है, मुस्लिम शरीफ की सही बुखारी में, फितरत सुनाने फितरत में से है, उसमें आपने बताया कुल्ली करना, नाक में पानी डालना और झाड़ना, मिसवाक करना, मोच का बाल काटना, दाढ़ी को छोड़ देना, जेरे नाफ बाल को जो है लोहे से साफ करना,
पाउडर से नहीं, लोहे से साफ करना, बगल के बाल को उखाड़ना, इन चीजों को भी अल्लाह के रसूल ने बताया। कौन सी चीज छोड़ी? हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसीलिए कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से गए, हमें नहीं छोड़ा, मगर आसमान में अगर कोई परिंदा परवाज कर रहा है, उड़ रहा है, तो उसके बारे में भी हमारे पास इल्म था। यानी अगर दीन से ताल्लुक कोई बात इतनी छोटी भी है तो हमको उसको भी अल्लाह के रसूल ने बता दिया। इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाह कहते हैं कि मुसलमानों में से किसी के सामने कोई मसला आए, कोई भी मसला है मुसलमानों में किसी के सामने, या अर-रिसाला में इमाम शाफई कह रहे हैं कि कोई भी मसला पेश आए तो उस सिलसिले में राह निजात की दलील अल्लाह की किताब में मौजूद है। अगर आपके और हमारे सामने कोई मसला पेश आ रहा है तो उसकी दलील अल्लाह की किताब में मौजूद है। हाँ, और ये इस्लाम के मुकम्मल होने की पूरी खालिस दलील है। मेरा वक्त बहुत कम बचा है और दो तीन पहलू बहुत अहमियत के हामिल हैं कि ये जो मैंने बताया कि इस्लाम मुकम्मल है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से जाने से पहले कहते हैं कि तरक्तुकुम अला मिसलिल बैदा, और बाद रवायतों में अलल महज्जतिल बैदा, कि मैंने तुमको रोशन शाहरा पर छोड़ा है, बिल्कुल ऐसा रास्ता जो बिल्कुल खुले तौर से दिख रहा है, अंधेरा वंधेरा नहीं है, गढ़ा खड्डा नहीं है, साफ रास्ता कुरान हदीस का। जो कहता है ना, हमारे यहाँ कुछ लोग बोलते हैं कि जिस मौलवी की तकरीर सुनो उसका मसलक सही लगता है, समझ में नहीं आता, गलत कहता है, झूठ कहता है। अगर आप ईमानदारी और इंसाफ के साथ हक की तलाश करें, अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह हमें हक को हक की शक्ल में दिखा और उसको कबूल करने की तौफीक दे, तो यकीन मानिए ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा आपको खालिस इस्लाम क्या है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का पसंदीदा दीन कौन सा है, मसालिक में कौन सा मसलक अल्लाह के नबी और सहाबा के तरीके पर है जो जन्नत पर जाने वाला है या निजात पाने वाला है, आपको इसको जानने में देर नहीं लगेगी। हुज्जत पूरी की है रसूल ने, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कहा कि मैंने तुमको रोशन शाहरा पर छोड़ा है, लई लोहा का नहारे हा, देखिए नबी तो ये कह रहे हैं कि इसकी रातें भी दिन की तरह है, उजाला है उजाला, रात में अंधेरा नहीं है, रात भी दिन की तरह रोशन है। ला यज़ीगु अन्हा बादी इल्ला हालिक, मेरे बाद इससे वही गुमराह होगा, हटेगा, मुनहरिफ होगा जो हलाक होने वाला है। मेरे भाइयों, ये एक जुमला हमारे रोंगटे खड़े कर देगा। माएँ बहनें, भाई बहन, बूढ़े जवान सब सुने कि अगर रसूलुल्लाह सल्लम के छोड़े हुए दीन और सिराते मुस्तकीम से, खालिस इस्लाम से हम हटते हैं तो अपने आप को हलाकत में डाल रहे हैं। कौन सी हलाकत? ये दुनिया वाला नहीं है कि आपका घर जल गया, टूट गया, फूट गया, फिर बना सकते हो। मरने के बाद जहन्नम का दायमी और इंतहाई भयानक अजाब, जिसका तसव्वुर भी रोंगटे खड़े कर दे, जिसके तसव्वुर से सहाबा कराम की आंखें तर हो जाती, दाढ़ियां भीग जाती थी, इतना भयानक अजाब है वो। उससे सिराते मुस्तकीम से हटने वाला वही होगा जो हलाक होने वाला है। हाँ, अब इस तनाजुर में एक मुसलमान को क्या रविश इख्तियार करना चाहिए, तो दो तीन आयतें, वक्त कम है, दो तीन आयतें पेश करूंगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाए, इन्नमा काना कौलुल मुमिनीना इज़ा दुऊ इलल्लाहि व रसूलिही लियहकुम बैनहुम अन यकूलू समिअना व अताना, कि मुसलमान मोमिनीन का कौल जब उनको अल्लाह और रसूल के फैसले की तरफ बुलाया जाए कि अल्लाह और रसूल ये फैसला कर रहे हैं, आओ ये मान लो, आपका झगड़ा हो रहा है, हिस्से बकरे का झगड़ा है, कुरान हदीस से फैसला तय कर लो, आपका मसलक का झगड़ा है, कुरान हदीस से फैसला कर लो, आपको लग रहा है कि फला जमात फला तंजीम सही है और हम कह रहे हैं कि कुरान और हदीस सहाबा कराम के, तो आओ कुरान हदीस से, मैंने वो मसला पेश नहीं किया, ये कुरान कह रहा है, हदीस कह रहे हैं, और कुरान और हदीस को सहाबा के तरीके पे, ये बार बार हमने बयान किया और मुझसे पहले के बाज़ मुकर्ररीन ने इसकी दलीलें भी बयान की, और भी बहुत सी दलीलें हैं। तो सहाबा का तरीका जिनसे अल्लाह राजी हुआ उनके तरीके को क्या था, ये मोमिनीन का रास्ता बता रहा है कुरान, कि मोमिनीन जब अल्लाह और उसके रसूल के फैसले की तरफ बुलाया जाए तो मोमिनीन का कौल ये होता है कि वो ये कहें समिअना व अताना, हमने मान लिया, हमने सुन लिया और मान लिया, सुन लिया और मान लिया, ये मेरी अकल में नहीं आती, गैर मुस्लिम इस पे इतराज़ करते हैं तो मैं क्या करूँगा, मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब ने तो इस पर ये इतराज़ किया, सर सैयद अहमद ख़ान और फ़लाँ ने तो ये सवाल उठाया, इसको रद्द किया है, ये सब फजूल बात नहीं, अल्लाह रसूल ने कह दिया, हमने सर झुका दिया। अबू बकर सिद्दीक से अबू जहल ने कहा था कि क्या यह भी मानोगे, तुम्हारा रसूल कह रहा है कि रात में गए बैतुल मक़दिस, मक्का से बैतुल मक़दिस, वहां से आसमान उसकी सैर करके आए, रावी कौन था, अबू जहल, जहालत वाला, जहालत का सरदार रावी था, झूठा मुशरिक, लेकिन अबू बकर सिद्दीक सैयद बुक सिद्दीक क्या कह रहे हैं कि अगर मेरे रसूल ने यह बात कही है तो मैं मानता हूं, इससे बड़ी बड़ी बातें मानी है, यह है ईमान,
यह है खालिस इस्लाम कि मुसलमान का कौल यह है कि जब अल्लाह रसूल की बात आए तो सर झुका दे और हुक्म और फैसला आए तो कहे कि मैंने सुन लिया और मान लिया। वह उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, यही कामयाब होने वाले हैं। इसका उल्टा माना क्या हुआ कि जो अल्लाह रसूल का फैसला मानने के लिए तैयार नहीं, नहीं नहीं ठीक नहीं है, मुझे समझ में नहीं आता, अरे मैंने मेहनत की, बहन को कैसे हिस्सा दे दूं, हाँ उनको कैसे उनका हक दे दूं, नहीं समझ में आता, कुरान हदीस को नहीं मान रहा है, तो कल फलाह पाने वाला वो नहीं है। ये फलाह पाने वाले हैं जो अल्लाह और रसूल की बात है। और अल्लाह ने आगे कहा वो मैं युते अल्लाह व रसूला व यख्शा अल्लाह व यत्तकी, और जो अल्लाह की इताअत करे और उसके रसूल की और अल्लाह की खशियत इख्तियार करे, डरे दिल में उसकी हैबत और खौफ हो, व यत्तकी और उसकी उसके उससे डरे, उसके मुखालफत से डरे, उसकी शरीयत की पाबंदी करे, फउलाइका हुमुल फाइजून, तो यही लोग हैं जो कामयाब होने वाले हैं। इसका मतलब जो ऐसा नहीं है वो कामयाब होने वाला नहीं है। अल्लाह ताला ने हमको और आपको कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदै अल्लाह व रसूलिही वत्तकुल्लाह, कि ऐ ईमान वालों अल्लाह और उसके रसूल से आगे ना बढ़ो, अल्लाह और उसके रसूल से आगे ना बढ़ो और तकवा इख्तियार करो, अल्लाह से डरते रहो। अब इसकी तशरीह बहुत लंबी चौड़ी की अब्दुर्रहमान बिन नासिर असादी ने बड़ी प्यारी की। यह अल्लाह और रसूल का हक है, उनका अदब है कि वो जो कहें हम मान ले, उनकी बात के आगे अपनी बात ना चलाएं, उनकी बात के सामने अपनी अकल ना लड़ाएं, उनकी बातों को रद्द ना करें, उनके अंदर खलल ना करें, उनकी मुखालफत ना करें, वो जिसका हुक्म दे हम उसी को माने, वो जिससे रोक दे उसको कबूल कर लें, उनकी बात को छू चरा करके उनको रद्द ना करें, जैसा कि आजकल असहाब अकलियत करते हैं और टाइम नहीं है, वरना मैं ये बताता कि खालिस इस्लाम जो सहाबा के जमान का था, खैरुन नासे करनी तुमल्लदीना यलूनहुम तुमल्लदीना यलूनहुम, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बयान फरमाया कि सबसे बेहतरीन जमाना मेरा, फिर उसके बाद तीन जमानों के बाद कहा कि फिर झूठ निकलेगा, और फिर अल्लामा इब्ने तैमिया और दूसरों ने इस हदीस की शरह में कहा कि उस जमाने से लेकर आज तक ये झूठ फैल रहा है, कोई झूठी नबूवत का दावा कर रहा है, कोई झूठे उसूल बना रहा है, अब नए नए उसूल बनाए। सहाबा कराम का दीन सच्चा था, उनके यहाँ ये नहीं था कि ये अखबार आहाद है और ये मुतवातिर है, हम अखबार आहाद को नहीं मानेंगे जैसा कि बाज़ लोगों ने उसूल बनाया। उनके यहाँ ये उसूल नहीं था कि अक्ल को मुकदम किया जाए नकल पर, कुरान और हदीस के मुकाबले में अपनी अक्ल को। उनके यहाँ कोई ऐसी शख्सियत नहीं थी कि हम उसकी तकलीद करते हैं, लिहाजा कुरान हदीस को हम उसी वक्त मानेंगे जब हमारा इमाम बयान करेगा, या हमारे इमाम ने जो बयान किया उसी को मानेंगे और कुरान और हदीस को समझेंगे कि हम तो बेहतर मानते हैं, ऐसा कोई सहाबी नहीं मिलेगा। तो खालिस इस्लाम क्या हुआ? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खैरुन नास कहा था उस जमाने का इस्लाम, उसके बाद नए नए फिरके आए, खारजियत आई, उसके उसूल पढ़िए, मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं मिसालें दूँ बयान करूँ, राफजियत आई, बातनियत आई, तसव्वुफ आया, तकलीदी मजाहिब आए, और दूसरे हाँ जहमिया कदरिया अशरिया मातुरीदिया, किसी ने अल्लाह के अस्माओ और सिफात के सिलसिले में गुमराही इख्तियार की, किसी ने, और ये जो मैं नाम ले रहा हूँ और जो गुमराहियाँ बता रहा हूँ आज हमारे बीच में मौजूद है, जहमिया मोतज़ला मातुरीदिया अशारिया मातुरीदिया, मैं हर जगह ये बात कह रहा हूँ आजकल, और ये इखलास और अल्लाह की तरफ से ज़िम्मेदारी की समझ कर करता हूँ कि हमारे हिंदुस्तान के जो हनफी हजरात हैं हमारे भाई, हाँ सबको पता नहीं है उनमें, लेकिन वो साफ कहते हैं कि हम अकीदे में अशारिया और मातुरीदी हैं, उनके बुजुर्गान कहते हैं, किताबों में लिखा है, दावा करते हैं। अब लोगों को पता ही नहीं है कि अशारियत और मातुरीदियत क्या है। अशरियत और मातुरीदियत अहले सुन्नत वल जमात के अकीदे से अलग रास्ता है। अल्लाह के कुरान और हदीस में जो अस्माओ सिफात के सिलसिले में अहले सुन्नत के मुत्तफ़ा उसूल हैं कि कुरान और हदीस में जैसे आया वैसे ही माना जाए, उसकी मिसाल और तशबी ना बयान की जाए, हाँ उनके माना को माना जाए और उनके जो है कैफियत को अल्लाह के हवाले किया जाए, वक्त नहीं है, यह अहले सुन्नत का अकीदा है। उससे हटकर अशरियत और मातुरीदियत के अल्लाह के कलाम का इनकार है, अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है उसका इनकार है। ये हमारे आशरी मातुरीदी मानते हैं, सूफी मानते हैं, अल्लाह हर जगह है। इमाम अबू हनीफा कहते हैं कि जो ये ना कहे कि अल्लाह अर्श पर है वो काफिर है, इमाम अबू हनीफा का फतवा है। जिसको फुरू में वो मानते हैं अकीदे में, वो अशरियत मातुरीदियत को गुमराही कहता है, और जिसको अकीदे में मानते हैं अशरी मातुरीदी को, इनका इमाम उनके इमाम हनीफा को गलत कहता है अकीदे में। इनका ये इमाम इस इमाम को, इसे इमाम इस इमाम को गलत कहता है। तो ये जो मुख्तलिफ किस्म के मजाहिब पैदा हुए, हाँ जिसने खालिस इस्लाम को दागदार और मिलावट वाला बना दिया, खालिस नहीं रखा, ये बाद में जो जो नए नए उसूल इख्तियार किए गए अकीदे में मनहज में कि अक्ल को नकल पर मुकदम किया जाएगा, ये मुतज़िला का उसूल था। आज मुनकरीन हदीस और बहुत सारे तहरीकी हजरात इसी को इख्तियार करते हैं, हाँ ये इख्वानुल मुस्लिमीन के इसमें अरब उलमा ने उनकी तहरीरों से, शेख हसन अल बन्ना, सैयद कुतुब मौलाना अबुल आला मौदूदी रहमहुल्लाह,
अल्लाह उनको माफ़ करे, लेकिन उनकी किताबों से बताया कि उनकी किताबों में, उनके अफकार और ख्यालात में खारजियत है, राफजियत है, बातनियत है, सूफियत है, अशरियत है, मातुरीदियत है, हाँ मुख्तलिफ किस्म की गुमराही, राफजियत है, सहाबा कराम को बुरा भला कहना, नबियों पर एतराज करना, तनकीद करना, जो अहले सुन्नत वल जमात के अकीदे के मुताबिक गुमराही है। ये ऐसे ऐसे गैर खालिस इस्लाम हमारे बीच में मौजूद हैं और हम ये कहते हैं कि भाई जो जैसा है वैसा रहने दो। ये क्या मतलब है? ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उम्मत को उम्मत वसत, खैरे उम्मत और जो अच्छे अलकाब देकर बयान किया, ये उसकी नफी है। जब आप शिर्क और बिदत को भी कबूल कर रहे हैं तो आप खैरे उम्मत नहीं रहे, नेकी का हुक्म देने वाले, बुराई से रोकने वाले नहीं रहे। अगर आप खैरे उम्मत है तो नेकी का हुक्म दें, बुराई तौहीद की और सुन्नत की तालीम देवे, और बुराई से रोके तो शिर्क और बिदत को रद्द करना पड़ेगा। जो शिर्क और बिदत को रद्द नहीं करता, ये लिख लीजिए जुमला, जो जमात शिर्क और बिदत को रद्द नहीं करती वो अहले हक हो ही नहीं सकती। अहले हक की पहचान है कि दीन की हिफाजत और दिफा के लिए अहले बिदत और अहले खुराफात का रद्द करेंगे, उसके बगैर दीन की हिफाजत हो ही नहीं सकती। ये अंबिया ने किया, कुरान ने किया, सहाबा ने किया, ताबईन ने, मुहद्दिसीन ने किया। वक्त ज्यादा हो गया शेख, वक्त ज्यादा हो गया है, लेकिन एक पहलू इसमें कई आयतें मैं और पेश करना चाहता था कि अल्लाह ताला ने कुरान में अल्लाह और उसके रसूल के इताअत की हुक्म, अल्लाह के रसूल की इताअत की हुक्म 30 से ज्यादा आयतों में दी। हाँ, और जो नहीं मानते उनके बारे में अल्लाह ने कुरान में कहा, सूरह कसस की आयत नंबर 50, मौका नहीं है, कि जो आपकी बात नहीं मानते समझ लीजिए कि वह अपनी ख्वाहिशात की पैरवी कर रहे हैं बगैर इल्म के, और उससे बढ़कर गुमराह कौन होगा जो अल्लाह की हिदायत के बगैर चल रहा है। ये जो खालिस इस्लाम को छोड़कर इससे उससे मुतासिर हो रहे हैं वो इस आयत के मिसदाक हैं कि अल्लाह की तरफ से हिदायत और इल्म के बगैर ख्वाहिश परस्ती कर रहे हैं, मुझे वो अच्छा लग रहा है। ये आपकी चॉइस नहीं है, दीन का मामला चॉइस वाला नहीं है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, मा काना लिमुमिनिन वला मुमिनतिन इजा कज़ल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकूना लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम, कि मोमिन मर्द और औरत के लिए जायज नहीं है कि जब अल्लाह और उसके रसूल कोई फैसला कर दे तो उनके अपने तरफ से कोई इख्तियार बाकी रहे, कोई चॉइस नहीं है। अगर अल्लाह और उसके रसूल का फैसला हो गया तो हमारे लिए चॉइस का कोई सवाल ही नहीं होता। लिहाजा हजरत सुफियान सौरी कहते हैं कि अगर तुम इस बात की इस्तेआत रखते हो कि सर खुजाना हो, इन इस्तात अल्लाह तहुक कबीरा असिका इल्ला बिल असर फफाल, कि पूरा हर काम कुरान और हदीस की रोशनी में करो, यहां तक कि अगर सर खुजाने का अमल भी तुम कुरान हदीस के जरिए से कर सकते हो उसकी रोशनी में, तो यही काम करो। हर मामले में अल्लाह और उसके रसूल का फैसला सुनिए, देखिए। हाँ, ये इस तरह के अकवाल, हाँ, इमाम बुखारी कहते हैं कि अइम्मा कराम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अमानतदार अहले इल्म से मशवरा करते थे मुबाह कामों में, हाँ, ताकि लोगों के लिए सहल तरीन रास्ता ढूंढे। जो हुकूमत वाले होते थे उलमा से, काबिल एतमाद उलमा से मशवरा करते थे कि कौन सा रास्ता इख्तियार किया जाए, उलमा से मशवरा हुकूमत वाले लेते थे, जिम्मेदारान सुने, और फिर उसके बाद अगर मशवरे करने की बात होती मुबाह कामों में तो मशवरा करते, लेकिन अगर कुरान और हदीस वाज हो जाती, सही बुखारी में इमाम बुखारी कहते हैं, लेकिन अगर कुरान और हदीस वाजे हो जाती तो फिर उससे आगे नहीं जानते, उसे आगे नहीं जाते थे, वो चाहे दुनिया का कोई भी इंसान हो। हाँ, कुरान हदीस की मुखालफत सहाबा कराम बर्दाश्त नहीं करते थे, इसकी कुछ दलीलें मैं देना चाहता था लेकिन वक्त इजाजत नहीं देता। एक इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ने थज्ज तमत्तो के जवाज का फतवा दिया तो एक शख्स ने सलमा बिन शबीब ने कहा कि आपने खुरासानियों को ये इसका खुरासानियों को तमत्तो का फतवा देकर राफजियों के दिल को कुवत बख्शी है, तो इमाम अहमद बिन हम्बल ने कहा कि मैं तुझे पहले अहमक सुन लोग कहते थे तो मैं तेरा दिफा करता था, लेकिन आज पता चला कि तू वाकई बेवकूफ़ है। तू जिस चीज़ से मना कर रहा है हज्जे तमत्तों के जायज़ होने के सिलसिले में, मेरे पास 11 हदीसें हैं, तेरी इस बात की वजह से क्या मैं उन हदीसों को छोड़ दूं? इमाम मालिक कहते हैं कि जो अल्लाह के रसूल सल्लम के ज़माने में दीन था सहाबा के पास, वो आज भी दीन है, जो उस वक्त दीन नहीं था वो आज भी दीन नहीं है। मतलब देखिए, इमाम मालिक कह रहे हैं खालिस दीन वही है जो सहाबा में था। क्यों? इमाम मालिक ने अपनी बात की दलील दी कि अल्लाह ताला ने कहा कि जो शख्स नया काम करता है, बिदत इख्तियार करता है और समझता है कि अच्छा है, तो वो इल्ज़ाम लगा रहा है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम पर कि आपने दीन को पहुंचाने में खयानत की, इसलिए कि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है, अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती, आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया। अब दीन मुकम्मल है तो उसमें किसी इजाफे की ज़रूरत नहीं है, कोई नए उसूल की ज़रूरत नहीं है, किसी और के नए जाब्ते और उसके, हाँ, उलमाए कराम से समझने में हम मदद लेंगे, उनसे सवाल करेंगे, लेकिन कुरान और हदीस की दलील की रोशनी में पूछेंगे। तो ये इस तरह के बहुत सारे अकवाल और बहुत सारे जो है वो बातें हैं। मैं सिर्फ एक शेख, दो मिनट,
दो मिनट और लूं कि अल्लामा इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह का एक लंबा चौड़ा कौल है, लेकिन उसका कुछ हिस्सा सिर्फ पेश कर सकता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत के मुसलमानों पर जो सबसे बड़ा इनाम किया है, नेमत बख्शी है, वो है कुरान और हदीस पर मजबूती से जमे रहना। हाँ, चुनांचे सहाबा ताबईन, एहसान के साथ सहाबा के तरीके पर चलने वाले जितने भी हैं, तब ताबईन इस्तेलाही हो या बात के सहाबा कराम और ताबईन, ये जुमला गौर से सुनिए, खालिस इस्लाम यही है कि सहाबा और ताबईन और उनके एहसान के साथ पैरवी करने वालों का ये मुत्तफक अलैह उसूल है कि किसी से भी अल्लाह युक़बला मिन अहदिन क़त्तु, कि किसी से भी ये बात कबूल ना की जाए कि वो कुरान का मुआरजा करे, कुरान का रद्द करे, कुरान व हदीस की मुखालफत करे किसी राय के ज़रिए, राय से, और ना ही ज़ौक के ज़रिए, ना ही अक्ल के ज़रिए, ना ही क़ियास के ज़रिए, और ना ही अपने जज्बात और विजदान के ज़रिए। इसमें से एक एक की तशरीह अगर करें तो जितने बातिल फिरक हैं, नए नए तरीके इस्लाम में को मिलावट वाला बनाने वाले, उनका रद्द होता है। हमारे यहाँ जो लोग तकलीद करते हैं, हमारे भाई हैं, वो अपने इमाम की राय को कुरान हदीस के मुकाबले में तरजीह देते हैं, जबकि सहाबा और ताबेईन का ये मुत्तफ़क उसूल है कि कुरान हदीस आ गया तो किसी की राय नहीं मानेंगे। और ये इमाम हनीफा भी कहते हैं जब सही हदीस मिल जाए तो वो मेरा मज़हब है, वो कहते हैं कि जब सही हदीस मिल जाए तो मेरा कॉल दीवार पर मार दो। इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम अहमद, तारे अइम्मा यही कहते हैं कि कुरान हदीस के बाद किसी की बात दलील नहीं है। इमाम इब्ने तैमिया यही कह रहे हैं कि ये मुत्तफ़क़ अलैह उसूल है सहाबा ताबईन और अइम्मा उहदा के नज़दीक कि कुरान और हदीस की बात आ जाए तो किसी की राय से, किसी की अक्ल से, किसी के ख्वाब से, किसी के कश्फ से, किसी के विजदान से, पीर साहब ने ये ख्वाब देखा, उनको ये कष्ट हुआ, फला ने ये कहा, ये आजकल हमारे यहाँ यही दीन चलता है, उल्टे सीधे वाकयात फजाइल में बयान किए जाते हैं, अल्लाह की तौहीद के बजाय शख्सियात की अजमतें बयान की जाती है, ये दीन नहीं है। अल्लामा इब्ने तैमिया कहते हैं कि इसलिए कि ये सहाबा कराम के नज़दीक कतई बराहीन से, बिल्कुल बराहीन और आयात बयनात से ये बात साबित हो चुकी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो लाए थे वो हिदायत है, दीन हक है, और कुरान उस रास्ते की रहनुमाई करता है जो सबसे बेहतर है। अब फला मुफक्किर उससे अच्छा रास्ता नहीं बताएंगे। इसमें तुमसे पहले की खबर है, तुमसे बाद वालों के बारे में पेशीन गोइयाँ हैं, तुम्हारे दरमियान होने वाले मसाइल का फैसला है कुरान में। हाँ, और ये फैसला कुन बात है, ये मजाक नहीं है। अल्लाह अल्लामा इब्ने तैमिया का एक जुमला और याद आ रहा है, वो कहते हैं कि कुरान और हदीस की कोई बात आ जाए, अल्लाह के रसूल की किसी मामले में कोई बात आ जाए तो वो हरफे आखिर है, आखिरी कलम है। जो शख्स इसको कोई तकब्बुर करता हुआ कुरान और हदीस को छोड़ेगा, अल्लाह उसे तोड़ देगा। आज मुसलमानों को तोड़ रहा है रब्बुल आलमीन। हाँ, और जो हिदायत को कुरान हदीस से हटकर किसी और में तलाश करेगा तो अल्लाह ताला उसको गुमराह कर देगा। और ये अल्लाह की मजबूत रस्सी यही है जो अल्लाह ने हुक्म दिया कि वातसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफरकु, ये जिक्र हकीम है। ये कोई शख्स फला यस्तती अन यज़ीगहु इल्ला हवाहु, तो कोई शख्स अगर गुमराह होता है तो वो अपनी ख्वाहिश परस्ती की वजह से, और उसके और भी कुछ तारीफ की, ये बताया कि अगर देखा जाए तो हिदायत पूरी की पूरी कुरान और उसकी तशरी सुन्नत में है, और इसको जानने मानने का तरीका, दुनिया में जितने फिरके और मजहब हैं आज सब कहते हैं कि हम कुरान हदीस मानते हैं, लेकिन उसका पाबंदी है, कुरान ने यह पाबंदी लगाई, वमन युशाक़िक़ रसूल मिन बाद मा तबय्यना लहुल हुदा वयत्तबि ग़ैर सबीलिल मोमिनीन, मोमिनीन के रास्ता नबी के रास्ते के साथ सहाबा का रास्ता, मा अना अलैहि वसहाबी, जिस पर मैं और मेरे सहाबा अल्लाह के रसूल ने फरमाया, तो सहाबा का तरीके से हम कुरान को समझे, जो अकीदा उनका था वही अकीदा इख्तियार कीजिए, जैसे उन्होंने नमाज पढ़ी, नमाज और इबादत की, वैसे हम इबादत करें, जैसे उन्होंने मामलात किए वही तरीका इख्तियार करें, जैसे उन्होंने दीन को गलबा अता किया वैसे ही गलबा दिलाने की कोशिश करें। इसी की रोशनी में मैंने कुरान की आयत पढ़ी थी, सिर्फ उसे पेश करके बात को खत्म करता हूं। सूरह रूम की आयत तशरीह का मौका नहीं, बड़ी जामे और शानदार आयतें हैं। अल्लाह ने फरमाया फाकिम वजहका लिद्दीन हनीफा, दीन हनीफ के लिए, दीन के लिए यकसू होकर एक तरफ चेहरा करके आप मुतवज्जे हो जाइए। हाँ, फितरत अल्लाही लती फतर अन्नास अलैहा, ये अल्लाह की फितरत है जिस पर लोगों को पैदा किया, तौहीद की फितरत, कुल्लु मौलूदी यूलदु अलल फितरा के जरिए से इसकी तशरीह की जाती है, वक्त नहीं है। हर बच्चा इस्लाम पर पैदा होता है, वही खालिस इस्लाम है। इस्लाम खालिस वह है जिस फितरत पर इंसान पैदा होता है, इस्लाम खालिस वह है जो कुरान और हदीस में है, इस्लाम खालिस वह है जो सहाबा कराम ने इख्तियार किया, ताबईन ने इख्तियार किया, इस्लाम खालिस वह है जिसकी बुनियाद पर अल्लाह ने सहाबा और बाद के मुसलमानों को, उनके बाद के मुसलमानों को इज्जत बख्शी, इस्लाम खालिस वह है जिसके हथियार की बुनियाद पर इस्लाम को फुतूहात और गलबा मिला। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इस फितरत को ला तब्दील अल खल्किल्लाह, अल्लाह की इस फितरत को तब्दील मत करो, शिर्क को इख्तियार मत करो, अल्लाह ने तौहीद दी है उसको इख्तियार करो, उस दीन पर गामजन रहो। हाँ, लेकिन कह रहे हैं जालिका दीनुल कय्यिम, यही सीधा दीन है, खालिस दीन है,
बोला कि ना अक्सर अन्नास ला यालमून, लेकिन अक्सर लोग जानते नहीं हैं, इल्म नहीं रखते, इल्म नहीं रखते हैं इसलिए जहालतों को इख्तियार करते हैं। आगे अल्लाह ने फरमाया मुनीबीना इलैह, उसकी तरफ इनाबत करते हुए, अल्लाह की तरफ इनाबत करते हुए रुख करो। अल्लामा अब्दुर्रहमान बिन नासिर असादी कहते हैं कि चेहरे का जिक्र करने के बाद इनाबत कहा तो ये दिल की बात भी आ गई, यानी इनाबत अल्लाह की तरफ रुख हो तो जाहिर और बातिन की सारी इबादतें, नमाज, रोज़ा, हज, जक़ात, इसमें सब आ गई, और जाहिर बातिन की तमाम बुराइयों को, गुनाहों को छोड़ देने में इनाबत में आ गई। और ये दीन को कायम करने का तरीका बताया गया कि अल्लाह की तरफ इनाबत और रुजू करो, वह तको हो, उसका तकवा इख्तियार करो, डर इख्तियार करो, वाकीमुस्सलाह और नमाज कायम करो। यहाँ नमाज का बतौर खास जिक्र किया अरकान इस्लाम में से, इसलिए कि यह तकवा पैदा करने का बहुत बड़ा जरिया है, जैसा कि फरमाया इन सलात तना अनिल फहशाय वल मुनकर। फिर आगे फरमाया वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, मुशरिकीन में से ना हो जाओ, ये सच्चा दीन है। आगे अल्लाह ने फरमाया कि मिनल लजीना फर्रकू दीन, कौन मुशरिकीन, जिन्होंने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया, एक कुरान एक, रसूल एक, अल्लाह एक, तो दीन एक होना चाहिए लेकिन अलग अलग हैं। क्यों अलग है? इसलिए कि उसूल अलग है, कुरान हदीस को मानने के लिए सही तरीके से तैयार नहीं है, तो उन लोगों में से तुम ना हो जाओ। अब यहूद और नसारा भी हैं वो, और दूसरे मजहब के लोग हैं, कोई बुत परस्ती कर रहा है, कोई सूरज पूज रहा है, कोई देवी देवता की परस्तिश कर रहा है, इन लोगों ने तफरुक इख्तियार किया, गुरोबंदी इख्तियार की। मुसलमानों में कुछ ऐसे हैं जो औलिया को पूज रहे हैं, कब्रों को पूज रहे हैं, ताजिए को पूज रहे हैं, शख्सियात को पूज रहे हैं, झूठे नबी को मान रहे हैं, ये भी तफरुक इख्तियार कर रहे हैं, सही रास्ते से हटे हुए हैं, तो आप लोगों में से ना हो जाए। मिनल लजीना तफर्रकु दीनहुम वकानू शियान, और वो गुरोह गुरोह में बढ़ गए। अब हर गुरोह के पास जो उसूल है, जो जाबता है, जो मसलक है, जो फिक्र है, वो उसी को सही समझ रहा है, दूसरों को रद्द कर रहा है। कुल्लु हिज्बिन बिमा लदैहिम फरिहून, हर गुरोह अपने पास जो मसलक है, फिक्र है, उस पर मगन है कि मैं हक पर हूं, मैं सही दीन पर हूं और दूसरा गलत है, यह गलत बात है। अल्लाह तबारक व तआला कह रहे हैं कि वो दीन इख्तियार करो जो अंबिया का और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम का है, और मैंने उसकी कुछ बातें बयान की, ये और भी तफसील का मुतकाजी है। मैं तमाम लोगों से चाहूंगा कि आज के जमाने में यह बहुत अहम मसला है कि आप सही दीन, दीन खालिस क्या है, सिराते मुस्तकीम क्या है, इसकी जुस्तजू और तलाश करें। कयामत के दिन हम ये उज्र पेश नहीं कर सकते कि हमें सही बात मालूम नहीं थी इसलिए गलत रास्तों पर चले, तो ऐसा कह के हम बच नहीं पाएंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को उन लोगों में शामिल करें जो सही दीन को समझकर उस पर अमल करने की तौफीक पाते हैं, और उसके जरिए से रब्बुल आलमीन हमें दुनिया और आखिरत में हर किस्म की सआदत और कामयाबी से नवाजे और हर किस्म के अज़ाब से महफूज रखे। व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद। السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله। अब तक हम शेख मोहतरम का खिताब बड़ी सुकून और राहत के